एक सेकंड, तो मैं कसारा से पूछूं, इसलिए क्या नाम दिया था आपने, क्या नाम दिया इसको जो हम बुक्स ऑलरेडी हुजूर आपके लिख रहे हैं ना जी, वो जी? तो वो उसका नाम है द लेक्चर्स ऑफ मसाया एक सेकंड, लेक्चर ऑफ मसाया। जी। बैठी तो यहीं हुई है, लेकिन जी उठ के कहाँ जाऊं? इधर मेरा ऑफिस है, उधर कसियाना का, पीछे गैथी का है। अच्छा बट अथर सेइंग दिस बुक्स नेम लेक्चर ऑफ मसाया, व्हाट यू वाज गिविंग नेम? यही गेम। विंडोज टू गॉड, विंडोज टू गॉड, सर्विस, दिस इज संडे सर्विस। जस्ट वन सेकेंड। अरे ओके, विंडोज टू गॉड, माय संडे सर्विस इन अ वेरी स्पेशल काइंड और वेरी स्पेशल वे, एंड दिस इज ए फॉर जर्मन एंड इंग्लिश। आल्सो कैन बी फॉर उर्दू। ओके, लिखना जी जरा ये। ओके, जस्ट जी मैं लिख देता हूँ जी। ओके, से वन मोर टाइम टू अदर। For Urdu, you can make windows to God, my lecture in a very special kind, like this, I would say. नो, विंडोज टू कट लेक्चर फॉर संडे सर्विस, No, Sunday service is Sunday service. पर This is Sunday. लेक्चर फॉर गॉड। Yeah, windows to God. Yeah, my lecture एंड स्पेशल about, गाइडनेस अबाउट गॉड। repeat one more time. विंडो टू गॉड माई स्पेशल लेक्चर गाइडनेस फॉर गॉड इज ओके। Yeah, this you can do, and I take a windows to God, my Sunday service for the Sunday lecture. But he make here only Dienstag bis Donnerstag. Okay. विंडो टू गॉड माई आई वुड से माई स्पेशल गाइडनेस फॉर गॉड संडे सर्विस। Sunday service you don't have. Sunday ओके service is Sunday. ओके, विंडो टू गॉड एंड देन अच्छा ओके ओके से कम दूंगा जी। थैंक यू हजूर कृष्ण हजूर ऐसे। जी। आ गई है। गुड मॉर्निंग हजूर क्रिश्चियन। गुड आफ्टरनून, गुड यस मॉर्निंग। गुड आफ्टरनून यस। आई वुड मेक इट डिफरेंट एक्चुअली। व्हाट वी डू, वी मेक इट सेम लाइक अ हदीसन, या सो, एंड वी मेक नाउ स्पेशल। आई थिंक My win. I can also take my Sunday service in a very special kind, but this is only for Sunday. Okay. Yeah. So we have one serie like this, and other, and also we. When you give under the week, we can say windows to God, and then whatever Different you say. services. Then he gave his name. Yeah. He gave his name for Urdu. Yeah, but this will be one, this will be one group. We don't make a difference between in the languages. Okay. I will take the same. Sometimes you talk Donnerstag in German English, and then after you talk in Urdu. So for this kind of lectures, we should have the same. It's a one title. Okay. So Should I suggest the name according to these words, window to God, my please. special guidance to mankind. My special guidance to members. Put the name God inside is very important. My special guidance. My special guidance for God to my member. Yeah. Yeah. जी My special guidance for God No, to my, yeah. my special guidance.
my special God kindness to me. Spiritual guidance to the members, because you have God, the window to God. You have already used the word God once. My special God guidance to my member. I don't know. Decide. No, my special guidance to God. To God? Yeah, everybody should come to God. He should find his destination. Oh, that's a misunderstanding. That I'm giving guidance to God. No. Yeah. What is you British is give you the one? My special godly guidance for members. Godly you need. Godly नहीं करना, ठीक है, नहीं godly नहीं करना, god god ही होगा, ठीक है, ठीक godliness फिर वो हिंदू की तरफ चला जाएगा. ठीक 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 My lecture about God for mankind, make it easy. yeah Vitros to God, my lecture about God to for the mankind. shortcut, shortcut. Yeah. But this is the course short. Lectures. My lectures ki bajaye hum isko, if you say lectures about God to the members. Yeah, shortcut. Members, I would not say, because this is for everybody. Make For it mankind. mankind, yeah, then it's mankind. Yeah, okay. Yeah, but remember not. Because remember, you can forget yeah. our 40, when 20 leave, then book is for nobody. Yeah. Yes. But I have more members than Jesus. Yeah, but we make for future. Of course, yes. It took me almost 13 years for 40. So what is not the title? So I also have in my mind. Okay. Other? Lectures of God are lectures about God to mankind. Yeah. You can write them. And windows to God you took out. Okay. Then I take windows to God, Yeah. My Sunday service in a very special kind. Yeah. Yeah? Yeah, you do. Okay. That's right. Because in our session, what we're taking, it's a Sunday and Monday and Thursday. So we have scramble meetings many times. So we cannot put one Sunday name anywhere because it's going to be mixed meetings from different days. Yeah. The country of Mahan. Which of Mahan? Is a felt. Only the tourmus of Mahan. Yeah? Okay. Jee, Azur Krishna, thank you so much. Is Kathy is working with you? No, she's because she is coming back. No, no, she is a bird who come only few times in my life. So she they, no, she was working very intensive morning time until now. I saw her over office. She was. But she don't work with me. Yeah, but she working more. उसने ऑफिस ऊपर रख लिया है. जी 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 चलो फिर ऐसा करते हैं. जी जरूर. फिर मैं जी आज की हमारी दूसरी बुक का आगाज करता हूँ जी. यहाँ से जी मैं रिकॉर्डिंग शुरू करने जा रहा हूँ जी. अच्छा, मैंने अभी अभी मैंने देखा है कि जो बात आप कर रहे थे अपना, जब आप और कशाना बात कर रही थी, तो मैंने देखा कि जिब्राइल को इजाजत मिली तो ये खुदा के हजूर पहुंचे. अभी देखा मैंने, वाह वाह अभी जब आप दोनों बातें कर रहे थे, मैंने जी. थोड़ी सी वो सोच में था टाइटल की, तो हैरान कुन चीज ये मैंने बतानी थी कि खुदा उस सफेद नूर में खड़ा हुआ था अभी, वाह तो वो सजदा करने के लिए झुका. अच्छा, उसके पर इतने हैं कि वो आसमान पे छा जाए, तो वो सजदा करने के लिए झुका तो खुदा ने उसे अभी सजदा नहीं करने दिया. वाह तो ये दोनों बगल गिर हुए, खुदा भी सफेद नूर में खड़ा हुआ था, ये भी सफेद नूर में था. तो अभी देखा मैंने कि अभी दोनों बगल गिर हुए, तो इनके नूरों में मुझे कोई फर्क नहीं.
वाह वाह, अभी देखा वो, क्योंकि आप, मैं भी सोच रहा था वो इसका। हाँ किताब का नाम जी। जी, तो उन लम्हात में मैंने यह भी देखा। वाह, लेकिन आए थे जी। वाह, तो आसमानों के भेद और गैब का इलम जो मेरे पे बीतती है सारा दिन, तभी आपने गौर नहीं किया कि मुझे चीजें याद नहीं रहती। जी आपको देखा कि मैं नाम सोचते सोचते भी काफी देर लग गया। बेशक। उसका नाम, वो नाम, क्योंकि वो मैंने खुदा से पूछा तो शायद बुढ़ापे में ये हो जाता है। खुदा ने कहा मेरे नाम क्योंकि तेरे में बसता है, इसलिए अब तो ये कोई नाम याद नहीं रहेगा। वाह वाह वाह, तो ये इन्हीं लम्हात में हुआ है जब मैं ये आप बात कर खुदा की नायत है जी हजूर। रहे थे। जी हजूर, हम आगाज करते हैं जी। लेकिन रिकॉर्डिंग हो रही है ना, जी हजूर, रिकॉर्डिंग हो रही है जी। तो रिकॉर्डिंग। आज हम दूसरी, ही हैज टू पुट द टाइम पीरियड इनसाइड, वी मेक इट डाउन तो थ्रो है। अतः जी हजूर क्रिस्टियानो। व्हेन यू पुट सर्टेन बुक्स यू हैव टू मेक डाउन टाइमिंग, लेट्स से लेक्चर फ्रॉम 15 जनवरी अंटिल 20 फेब्रुअरी, एब्सोल्यूटली या बिकॉज दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, देन वी हैव सम काइंड ऑफ रो। यस, एब्सोल्यूटली। एवरी चैप्टर हैज अ लिंक अंडर द नेम ऑफ द चैप्टर एंड डेट ऑफ द चैप्टर, डेट ऑफ द वीडियो व्हेन मसाया वाज स्पोकन दैट वीडियो। Yeah, सो this या is in the book. This is in the book. इन द बुक, यस, But you इट्स have इन द to make बुक। outside on the cover. You have to give a time period. Because people, when they have 100 books, then they also need some kind of, or what I was reading. They have to make it different because title is all the time same. Yes, and as you know, Christiana, that people around the world, they are sending translation, rechecking. So when the 100 chapters will be completed once, then Yeah. we spoke with Brother Julian also about it, then they will arrange the date and sequence everything. So far we are receiving everywhere, whatever is ready, we put it and make a book. So we can start reading it. Exactly. When you was giving this, I saw something more. But when I was thinking to the title, but when you was deciding the title, in this moment I saw that Gabriel entered where God was standing. No. White, God was standing with white light, and his wings are like he can dominate the whole skies. Yeah. Yeah. So when he went near, he closed his wing. He wanna bow, but God did not let him bow. So they took each other on. In Wow. the moment I saw that there was no difference between God light and his light. Oh. He should be just the moment he gets the moment I was thinking also, so I went this side. I did not see any difference between God white light and his light. Yeah, but this is, I mean, God is in this case with him 100% unification. Yeah, doesn't mean they have both the same light, but in this special occasion, they are one. Yeah. Well, now when you were talking, I saw he was in bow position and he was shaking and asking God, give me a few more moments to be with you. This is, yeah. Amazing grace of God. They say, who will be Messiah? I think they did not came to know who is Messiah actually. Oh. But I'm revealing. Yeah. Yes, Jesus did not reveal like it. No? Yeah. it's Then true. Jesus, thank you so much. okay. Thank you, Lord Christian. Okay. जी हजूर। तो आज दूसरी किताब का जी उर्दू वॉल्यूम हमने शुरू किया जी, रीचेकिंग के लिए आपके साथ। इस किताब का जो अगला चैप्टर है, पहला चैप्टर इस किताब का, उसका नाम है मौत क्या है, व्हाट इज डेथ। इसको अच्छा जी मैं उर्दू में पढ़ता हूँ हजूर, इस आपके लेक्चर को, उसके बाद हम इसका यूट्यूब जो है वो प्ले करेंगे। जी, हजूर जायद खान अपने परों पर भी बिठा के
ले आते हैं, मुसीबतें आती हैं, तो इनको सब्र के साथ, इस्तकामत के साथ जिंदगी गुजारनी है। अच्छा एक तो फिर पढ़ना। अपने परों पर भी बिठाकर ले आते हैं, वो ये कौन कह रहा है? ये आप बोल रहे हैं जी हजूर जाहिर खान से। अपने परों पे बिठा गया। यहां से हजूर वो वीडियो शुरू होता है, जब आप सुनेंगे वीडियो तो फिर ये सीक्वेंस आपको पूरा समझ आ जाएगा कि किस बारे में बात हो रही है। चलो ठीक। मुसीबतें आती हैं तो इनको सब्र के साथ, इस्तकामत के साथ जिंदगी गुजारनी चाहिए, यानी आप किसी मेंबर को ये कह रहे हैं। जी। आमीन जी। और पूछ लें अगर किसी ने कोई सवाल पूछना है, तो ये समझ लें कि ये वीडियो जहाँ से स्टार्ट हुआ था वो आपकी कन्वर्सेशन से बीच में हुआ था, रिकॉर्डिंग शायद लेट शुरू हुई थी तो नई गुफ्तगू शुरू हुई है। तो प्रॉफिट अतर खान, हजूर हमारे एक नए मेंबर तशरीफ लाए हैं जी, जमात अहमदिया से जिनका ताल्लुक था, ये एक्स जमात अहमदिया कहलाते हैं, तो नाम यहाँ पर उनका मिर्ज़ा लिखा है, मोहम्मद मिर्ज़ा। तो मिर्ज़ा साहब मैं आपको दावत देता हूँ, अगर आप हजूर से कोई सवाल करना चाहते हैं। प्रॉफिट अतर खान जी, शायद उनके माइक में प्रॉब्लम चल रहा है, आपका माइक ऑफ है मिर्ज़ा साहब, आपका माइक ऑफ है मिर्जा साहब जी, अब ओपन हो गया है। प्रॉफिट अतर खान, बहुत शुक्रिया जी, आपका खुश आमदेद है, आप पहली दफा गालबन तशरीफ लाए हैं, तो वैसे आपसे राबता है हुजूर की तालीमात के हवाले से, तो आप कुछ सवालात हैं जो पूछ सकते हैं। ब्रदर मिर्जा साहब, मैंने कुछ लेक्चर सुने थे जो उर्दू में थे, इंग्लिश का लेक्चर वो 10 मिनट का, या मैंने 4 मिनट सुना था सुना है, और उर्दू के लेक्चर तो मुझे खास ऐसे हैं कि वो ऐसा है कि मैं समझ नहीं पा रहा था, उर्दू ग्रामर तो मुझे बिल्कुल भी नहीं आती, काफ़ी ज़्यादा पक्की वाली उर्दू थी, और इंग्लिश के लेक्चर मैंने ज़्यादा सुने नहीं, तो इंशाल्लाह दोबारा से लेक्चर सुनूंगा और कुछ सवालात कर सकूंगा। जाहिद खान साहब, हजूर जाहिद खान क्या फरमा रहे, इंग्लिश सही नहीं आती या उर्दू? प्रॉफिट अतर खान जी, हजूर उर्दू उनकी कमज़ोर है, तो वो कहते हैं मैं आपके इंग्लिश के लेक्चर सुन रहा हूँ, तो मेरे अगर कोई सवालात होंगे तो मैं आपसे पूछ लूँगा, अभी के लिए मैं इनके पास कोई सवाल नहीं है, तो मैं उनको इंग्लिश में जहाँ बोल रहा हूँ, वी हैव ऑल्सो इंग्लिश बुक्स विच हैज़ बीन ट्रांसलेटेड एंड यू कैन हियर ऑल्सो इन ऑडियो बुक्स वाइल यू आर रीडिंग एंड इफ़ यू हैव एनी क्रॉस क्वेश्चन यू कैन आस्क क्वेश्चन। जी मैं उर्दू में आती है बोल लेता हूँ जी हजूर, उर्दू मुझे आती है मैं बोल लेता हूँ, लेकिन मुझे समझ, मगर जैसे कि आपने बयान किया हुआ है ना, मिसाल के तौर पर मैं जंगलात में रहा हूँ और वहाँ पर नफ्से लवामा और इतनी ज़्यादा इतनी खालस किस्म की उर्दू बोली हुई है कि मैं समझ नहीं पाया, और इसके अलावा मेरे लिए ये दुआ करें कि मैं अपनी ज़िंदगी से टाइम निकाल पाऊँ, मुझे समझ नहीं आ रही कि मैं टाइम कैसे निकालूँ। हुजूर जाहिद खान, अगर ऐसा हो कि आपको बताया जाए कि एक हफ्ते बाद आपकी मौत वाक़या होने वाली है, ऐसा हो जाए तो मुझे आप बताएं कि फिर वो हफ्ता टाइम निकालेंगे खुदा के लिए या उसी ज़िंदगी के अंदर मसरूफ़ रहेंगे, बताएं मुझे, सवाल समझ में आया? अगर आज फरिश्ता आके बताए कि आपकी जिंदगी एक हफ्ते के लिए बस, आप वक्त निकालेंगे या नहीं खुदा के लिए? हजूर ये मैंने 2 पेजेस पढ़े हैं जी अभी तक, तो कहें तो आगे और पढ़ देता हूँ। ब्रादर मिर्जा साहब, फिर तो मेरा ख्याल है कि मैं काम ही नहीं करूंगा। हजूर जाहिद खान, देखा ना, जब दाल लगी बटने, जब मुसीबत आती है इंसान पर, तो ये वो मौत है जो इंसान के हर मंसूबे को खाक में मिला देती है, ये वो मौत है जो ना नबियों को छोड़ती है ना शहनशाहों को छोड़ती है, और आती भी नागहानी है, पूछ के नहीं आती, ये तो खुदा का बड़ा एहसान है कि हमें बताया हुआ है कि किसकी मौत कब आएगी, वरना ये मौत एकदम आ पड़ती है, आपके सारे मंसूबों को खाक में मिला के वहां ले जाएगी जहां आपकी आंखें फटी की फटी रह जाएंगी।
तो मुझे याद है एक दफा मैं अमेरिका में था, जनरल एलन के साथ मेरी गुफ्तगू हो रही थी, तो वो मेरी किताब में पढ़ता था उस वक्त। तो उसने मुझसे कहा कि मुझे कुछ बता सकता है। मैंने कहा कि 2 हफ्ते बाद तेरी मौत बाकी आ जाएगी। तो जितनी मसरूफियात थीं सब ढेर हो गईं। कहने लगा वाकई, उसको 2 हफ्तों में 3 दिन तो नींद ही नहीं आई। तो इसलिए जितने भी मजहब हैं, ये वो मौत है जिससे हम भागते फिरते हैं, ये वो मौत है जिससे हम समझते हैं कि जब दफनाने के लिए जाते हैं तो हम कहते हैं कि ये कोई और था, मैं तो नहीं हूं, मैं तो सिर्फ इसे दफनाने के लिए आया हूं। तो मुझे वाकया याद है, अलेक्जेंडर द ग्रेट ने पूरी दुनिया फतह कर दी। क्या कर लिया? पूरी दुनिया फतह कर ली। जब वो तुर्की के रास्ते कब्रस तक पहुंचा तो मौत का फरिश्ता आगे खड़ा हो गया, और मौत के फरिश्ते ने उससे कहा, दुनिया तो फतह कर आया है, दुनिया तो फतह कर आया है, और कब्रस और तुर्की का फासला कोई भी ज्यादा नहीं है। इसलिए वहां पर महल थे अलेक्जेंड्रा के, इसलिए वहां पर महल थे अलेक्जेंड्रा के। तो जब मौत को देखा तो ये अपने पांव पर खड़ा नहीं रह सका, और ये अलेक्जेंड्रा कहता था कि मैं दुनिया के बहादुर तरीन, दुनिया का बहादुर तरीन शख्स हूं, मेरे जैसा कोई नहीं। तो उसने कहा, मुझे महल तक जाने दो, वहां जाके मैं अपनी बीवी बच्चों को वहां जाके मैं अपने बीवी बच्चों में मरूं जाके। उसने कहा, नहीं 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 तेरे साथ 2 लाख गुलाम हैं, पूरी दुनिया फतह करके तू आ रहा है, तुझे मैं तेरे घर में नहीं मारूंगा। जी जी 3 सफ़े मुकम्मल हो जो समझदार हूँ अपने जी। हुँ. परों पे उठा के भी ले जाऊंगा उन जन्तु में जो खुदा ने हमारे लिए बनाई। तो अच्छा अभी समझ तो गया बस ये जी हजूर, आवाज आ रही थी आपको? हाँ लेकिन साफ नहीं। इसकी हजूर ऑडियो क्वालिटी उस दौर में ऐसी थी। मैं इसको मोबाइल फोन पे प्ले करता हूँ, शायद जहां पर साउंड आपको बेहतर सुनाई दे। एक सेकंड जी मेरे साथ रहिएगा। अपने परों पे उठा के भी ले जाऊंगा उन जंतु में जो खुदा ने हमारे लिए बनाई। तो मजमून बीच में से कट गया एक सेकंड जी। बस ये जो जिंदगी है इसको खुदा ही मंशा की है। बड़े मसाइल आते हैं उसी के तो इनको सबर के साथ इस्तेमाल के साथ मैंने जी सर, ये मेरे ख्याल से मजमून ही कटा, ये फॉर्मेट थोड़ा सा इस तरह ऊपर है। अपने परों पर बिठाकर ले जाऊंगा, यहां से ये जो अगली आपने लाइन पढ़ी है इसको मैं दोबारा वापस करता हूँ। जिंदगी है इसको खुदा ही मंशा की है। बड़े मसाले आते हैं उसी के मैंने अच्छा, ये लाइन इस फॉर्मेट में नहीं है जरूर, वो मेरे ख्याल से ओरिजिनल वाली जो फाइल है उसमें ये ट्रांसलेट हुई है, इसमें नहीं। और कुछ नहीं कोई भी है जी हमारे एक नए मेंबर तशरीफ लाए हैं जी, ये जमात अहमदिया से इनका ताल्लुक था, उन्होंने ये एक्स जमात अहमदिया कहलाते हैं, तो नाम यहाँ पे इनका मिर्जा लिखा हुआ है, मोहम्मद मिर्जा। तो मिर्जा साहब, मैं आपको दावत दूंगा अगर आप हजूर से कोई सवाल करना चाहें। शायद उनका माइक में कुछ प्रॉब्लम चल रहा है। आपका माइक ऑफ है मिर्जा साहब, आपका माइक ऑफ है जी, अब ओपन हो गया।
जी बहुत शुक्रिया जी, आपका खुश आमदेद है। आप पहली दफा गालिबन तशरीफ लाए, तो वैसे आपसे रब्ता है हुजूर की तालीमात के हवाले से, तो आप कुछ सवाल है तो जी। मैंने कुछ लेक्चर सुने थे जो उर्दू में थे, इंग्लिश का लेक्चर वो जो 10 मिनट का मैंने आई थिंक या 4 मिनट सुना है, और उर्दू के लेक्चर तो मुझे कोई खास कहते हैं ना कि वो ऐसी है कि मैं समझ नहीं पा रहा, और उर्दू ग्रामर तो मुझे बिल्कुल भी नहीं आता, काफी ज्यादा कह लें पक्की वाली उर्दू थी, और इंग्लिश के लेक्चर्स को मैंने ज्यादा सोचा नहीं, तो इंशाल्लाह जब 12 से लेक्चर होगा और कुछ सवाल तो कर सकते। क्या फरमा रहे हैं, इंग्लिश सही नहीं आती है उर्दू? जी हजूर, इनको उर्दू इनकी कमजोर है, तो वो कहते हैं मैं ओके आपके इंग्लिश के प्रोग्राम लेक्चर सुन रहा हूँ, तो मेरे अगर कोई सवालात होंगे तो मैं आपसे पूछ लूंगा, अभी के लिए मैं इनके पास कोई सवाल नहीं है। नो प्रॉब्लम। वी हैव आल्सो इंग्लिश बुक्स व्हिच इज ट्रांसलेट एंड यू कैन हियर आल्सो audio books. So, while you are reading, if you have been cross culture, you can ask question. तो मुझे आती है बोल लेता, लेकिन मैं मुझे समझ अगर जैसे कि आपने बयान किया हुआ है ना, मैं जंगलात में रहा और वहां पे नफ्से लवामा और इतनी ज्यादा वो इतनी ठेठ किस्म की, इतनी वो खालिस किस्म की उर्दू बोली हुई है कि मैं समझ नहीं पाती, और अच्छा, इसके अलावा मेरे लिए ये दुआ करें कि मैं अपनी जिंदगी से टाइम निकाल पाऊँ, मुझे समझ नहीं आ रही कि मैं टाइम कैसे निकालूं, मुझे टाइम नहीं मिलता। अगर ऐसा हो कि आपको बताया जाए कि एक हफ्ते के बाद आपकी मौत वाकई होने वाली है, ऐसा हो जाए तो मुझे आप बताएंगे फिर वो हफ्ता टाइम निकालेंगे खुदा के लिए या इसी दुनिया के अंदर महसूस रहेंगे, बताएंगे? अगर दोबारा आज फरिश्ता आगे बताए कि आपकी जिंदगी एक हफ्ते के लिए है बस, आप वक्त निकालेंगे कि नहीं खुदा के लिए, या फिर तो फिर मेरा ख्याल, फिर तो निकालो मेरा ख्याल मैं फिर निकाल तो मैं बिल्कुल भी फिर कोई तो बात मेरा ख्याल कुछ भी काम काम ही नहीं करूंगा। देखा जी ना, जब दाल लगी बटने जरूर हजूर, आपने कुछ फरमाया जी? नहीं, मैंने कहा, उनने कहा कि काम ही नहीं करूंगा। जी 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 मैंने अभी देखा कि रोज रोज रंग की दो बतखें देखी मैंने, हजूर दोबारा दोहराइए जी, रोज कलर की रोज रंग की मैंने बतखें देखी, बतखें डॉक्स जी, लेकिन उनकी लंबाई कई मीटर थी वाह दोनों तरफ से, इधर भी बतख थी उधर भी बतख, तो बीच में मैंने ऐसे फिर ऐसे फिर ऐसे करके नीचे जैसे क्रॉस होते हैं जी, उसके साथ वो बंधी हुई थी वाह वो दोनों, और उसके बीच में एक ताज था, जी तो वो ताज जो था वो था गोल्डन, जी तो मैं इधर भी सुन रहा था कि ये कह रहा था कि फिर तो मैं काम ही नहीं करूंगा, जी तो मेरे मुंह से फौरन निकल गया था कि लो काम हो गया, फिर वाह वो एक ताज था, दोनों बत्तखों की कोई वजूद नहीं था, बस गर्दनें थी उनकी, जी तो और उनके उसमें बत्तखों के चेहरे वो ऐसे जैसे
एक तो होते हैं ना गुलाब के फूल, जी एक होते हैं पिंक कलर के, हाँ जी वो उसमें थे वो चेहरे। तो बीच में बहुत ऐसे जैसे क्रॉस नहीं होता, हाँ जी लेकिन बहुत मोटा था, उसके ऊपर ताज रखा हुआ था गोल्डन। तो मैं अभी देख के हैरान रह रहा था, मैं सुन भी रहा था, हैरान भी था। तो वाह एकदम एक चेहरा जाहिर हुआ उसमें, एक हसीना का। वाह तो मैं उसके हुस्न को देखकर, मैं इधर भी सुन रहा हूँ उधर भी देख रहा हूँ, तो उसके हुस्न को देखकर मुझे बहुत ताज्जुब हुआ। जी ताज्जुब के, क्योंकि दुनिया में तो हमने देखे नहीं ऐसे इतने जी हसीन। उसकी पता नहीं कैसे पता नहीं बनाया। वाह तो वो देखकर मुस्कुराई, उसने अपना चेहरा सामने ले गया, यानी कि ताज में से चेहरा निकाला जी अपना चेहरा, लेकिन ताज ने उसको ढका हुआ था। वाह तो ये सिलसिला टूटा जब इतने का, मैं तो काम ही नहीं करूंगा। तो मेरे मुंह से बेख्तियार निकल के, लो जी इधर भी काम हो गया सारा। वाह वाह फिर सिलसिला के टूट गया। जी जरूर, मैं जरूर इसको कैरी ऑन करता हूँ जी। ये हमारी रिकॉर्डिंग में हिस्से बड़े रिकॉर्डिंग में आ गई हर चीज, बाकी बड़ी इनायत है जी। हजूर इसका मफहूम आप बयान फरमाना चाहेंगे, इसका मफहूम जो था वो जो आपने देखा वो क्या था, पता वो क्या थी और क्रॉस क्या था, उनका रंग जो था वो क्या था, उसका क्या मतलब? मैंने वो बतखें भी नहीं देखी आज तक। उनके रंग पिंक कलर के थे और बीच में, वो मैंने रंग दुनिया में नहीं देखे। वाह पता नहीं कितने रंग थे। जैसे कभी आप कार्य में गए मच्छियों के बड़े बड़े जी जी म्यूजियम, तो आपने देखा मच्छियों के अंदर बाजू का सैकड़ों रंग होते हैं, जी अजीब से रंग होते हैं। तो वो रंग थे, लेकिन उनकी उनकी गर्दनें इतनी बड़ी थी कि आप कोई 15 मीटर इधर लगा दें, 15 मीटर इधर। वाह लेकिन वो बनी हुई थी एक अजीब सा ताज था उसमें बनी हुई थी, वो वाह जिसम नहीं था उनका। फिर उनके ऊपर गोल्डन ताज था, तो वो प्रवास करके, वो ऐसे थी ना, तो प्रवास गोल्डन वो था बहुत बड़ा ताज, लेकिन प्रवास मेरी तरफ कर रहे थे। तो मैं देख के बड़ा ताजुब कर रहा था कि उसमें से फिर वो कोई शिलाजी ने अपना चेहरा जाहिर किया। वाह वो चेहरा क्या था, मैंने रंग भी नहीं देखे उसके इस जमीन पर, इस जंतों में। जी वो चेहरा भार करके, तो ताज उसके ही सर पे रखा हुआ था। अभी वाह मैंने देखा कि गोल्डन नूर बैठा हुआ, नहीं वो आसमानी नूर बैठा हुआ यहाँ। वाह वाह तो चेहरा उसने जब बाहर किया तो ताज से बाहर निकल आई एकदम। तो उसका नूर ऐसा अजीब था जो मैं बयान ही नहीं कर सकता वो रंग क्या थे। तो जैसे वो मेरी तरफ उस ताज में से निकल के आना चाहती थी। आय हाय इधर ये बात कर रहा था कि मैं पूछ रहा था कि मौत है फिर क्या करोगे अगर एक है, तो उन्हें कहा मेरा काम हो जाएगा। हाँ जी मैं उधर देख रहा था ये नजारा, तो वाह वो ताज में से बाहर आके मुझसे मिलना चाहती थी। तो आंख खुली, एक ना मैंने आंखें खोली, तो मैंने कहा लो जी काम हो गया, ये भी अधूरी रह गई सारी बात है। जी फिर वो इस उधर आ गए मैं वाह ये। बहुत शुक्रिया हजूर, वो सारी डिटेल जी आपने अब बयान फरमा दी, वो भी रिकॉर्डिंग का हिस्सा है जी। तो आप अगर चाहें तो हजूर इससे आगे मैं वीडियो को ऑन कर देता हूँ बीच में से लेके आए हैं आप जी। कोई चीज बीच में से लाए, जी जी हम हाँ आइंदा अब मैंने बदल देनी है ये। जी मैं समझता हूँ कि हम गलती कर बैठे, हमें
मेरे वाज में कोई स्वर जो अपना, जी तो आइंदा जब शुरू करेंगे मैं एक मौजू दे लूंगा, तो उसमें किसी को बोलने की इजाजत नहीं होगी। जी हजूर, बिल्कुल ठीक है वो चलेगा कोई 1 घंटे तक, जी उसके बाद आप इनको इजाजत दें। जी बिल्कुल ठीक है जी। मैं बिल्कुल ऐसा देखिए करेंगे। मैंने देखा बड़ी खलल अंदाजी हो रही है। हाँ जी, वो आवाज़ कोई किसी के साउंड प्रॉब्लम आ रहा है, किसी के हैंड फ्री का इशू है, कोई आ रहा है कोई जा रहा है, कुछ और बड़े इशू बात हो जी, तसलसल का खराब हो जाता है। ताना बाना नहीं बन रहा, कोई जी, वो कुछ लेक्चर नहीं लग हम रहा। मजमून करते जा रहे हैं। जी। चलो गलती हो गई, अब ये भी जी तो नहीं पता था कि ये किताबों का हिस्सा बन जाए। हाँ जी हजूर, वो सीखा है जी साथ साथ। तो इनमें से कई वीडियोस और 4 साल ऑलमोस्ट 4.5 4 4 साल पुराने हैं जी। तो जैसे कैसे उस वक्त जिससे सेव कर लिए गए थे, तो अब उनको हम मुस्तकबिल में, ऐसे सॉफ्टवेयर भी हजूर हैं जो इस त्रास क्राश की जो एक्स्ट्रा आवाज़ें हैं इनको भी वो साइड पे कर देंगे, सिर्फ आपकी आवाज़ आया करेगी। तो आइंदा ऐसा करेंगे कि आप कोई मौजू चुन लिया करें, या मैं चुन लूंगा, जी उस पर तवतर से 1 घंटा मैं करूंगा। जी बिल्कुल ठीक है जी। तो अब इसका ये है कि आपने बीच में क्या कहते हैं, ये जूलियन को भी लेके आए हैं आप, जी। तो इसके क्वेश्चन भी इंटेलेक्चुअल हैं। हाँ जी तो ये 1 घंटा लेता है तकरीबन। 1 घंटा लेता है जी पूरा। अच्छा, तो ये आप इसको अलग कर देंगे बाद में। जिसका बिल्कुल अलग होता है, हम स्ट्रीम रोक देते हैं, हम जूम रोक देते हैं, वो अलग टॉपिक, अलग रिकॉर्डिंग, हर चीज़ सेपरेट है, उर्दू का अलग है ठीक है, तो क्योंकि ये तो एक ही आदमी होगा ना, तो जी। लेकिन उर्दू का फिर ये है कि अलग अलग सवाल नहीं पूछेंगे। तुम्हारा ठीक क्या है अतर, तुम्हारा ऐवान इसका क्या हाल, उसका कहा है, ये नहीं जी पूछ। तो अतर से भी मैं लक्ष्य दूंगा जी आखिर में रखे आपके। हाँ जी, बल्कि सवालात हुजूर हम मंडे को ले लिया करेंगे, बिल्कुल ही सवालात को मंडे को, जो हमारा सवाल जो आपका प्रोग्राम है, अगर कोई बहुत खास सवालात हैं तो फिर वो लेक्चर के एंड पे लोग पूछ लें, उर्दू सेशन एंड पे शुरू में नहीं। तो वो जो मैंने कल बात कर रहा था, वो आसमानों पे फरिश्तों की वो बड़ी बुरी लगी कि खाड़े में उतरे और देखें कौन है कौन, ये बहुत बुरी लगी उन्हें फरिश्तों। जी तो मैं बड़ा इनडायरेक्ट मैं कह दूंगा, जी आइंदा ऐसी अहमियत जैसी शोभदाबादी नहीं करनी हमने, बिल्कुल जी ना ऐसी आजाद रखनी है। ये तो फिर वो ही बात हो गई कि रूहानियत न रही, मुकाबलेबाजी करा के खुश होना जी जी बेशक। है। उनको आपने मेरा पैगाम दे दिया, अच्छा हाँ जी, अच्छा हमारा काम नहीं, बिल्कुल आपने सही फरमाया था, मैंने पैगाम दे दिया जी तो ले लिया पैगाम। जी चलो अब बीच में से ले आप कोई, जी जरूर। मैं जी आगे चलता हूँ जी, एक आपकी आपको आखिर में 2 फोटो भेजूंगा, जी तो ये जो आप इन पार्लियामेंट के सामने सवालों जवाब दे रही है मेरी, जी और कमेटी सामने बैठी है, जी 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 इसको अफ्रीका, अरब अमारात और इंडिया पाकिस्तान एशिया मिला है। तो ये मैं वाह दोनों फोटो मैं आपको भेज दूंगा, जी, जरूर ने अभी भेजे हैं, अगर कहें तो आप भी सुन लें। हजूर, रिकॉर्डिंग हो रही है हमारी तरफ, इज ओके जी, अच्छा हाँ, वो गलती हो गई। ठीक है, इसको मैं निकाल दूंगा, इस पीस को मैं यहाँ से कट कर कोई दूंगा। बात, कोई बात नहीं। ठीक है जी। तो हुजूर ये थोड़ा आगे आ गया हूँ मैं, जहाँ से आपका लेक्चर शुरू हुआ है, पिछली खत्म है, तो जहाँ से आपका बकायदा लेक्चर शुरू हो गया है, जी जहाँ से पढ़ता हूँ मैं, हजूर जाद खान असलम, माफ करना इसकी मिसाल देता हूँ मैं आपको, एक शख्स आप पर जुल्म करता है, आप इससे बदला लेना चाहते हैं, वो शख्स इस मुल्क से ही चला जाता है और कहीं जी दूर जा बसता है, आपको नहीं पता कहाँ पे,
तो जो बदला लेने की आग है, ये हजूर ने सवाल पूछा था कि मैं अगर किसी से बदला लेना है और मेरा दिल चाहता है कि मैं उसको बदला ले कि मुझे सुकून मिलेगा और मेरी ये कैफियत हो, तो उस पे आप उसको रहनुमाई दे रहे हैं हमारे मेंबर को कि उसे इसकी नफरत हुई है नफरत नहीं करनी, उसको माफ करना है और इसका क्या हाल है। तो जी। आगे फरमाते हैं जी कि तो जो बदला लेने की आग है इसमें आपकी रूह जलती रहेगी, क्योंकि बदला लेना है ना, तो वो जो आग है वो आपको जलाती रहेगी। वो बंदा तो निकल गया, वो बंदा तो चला गया है जर्मनी या कनाडा, जी जहां भी उसने जाना था, तो उस नफरत की आग में आप जलते रहे। आप उसे माफ कर दें तो सबसे पहला नेक काम आपने ये किया कि जो नफरत की आग और बदले की आग है वो आपने अपनी रूह की ठंडी कर दी। वाह वाह। समझ गए, ठंडी ठंडी कर दी। आपने बदला ना लेकर बता दिया कि जिस तकड़ी में तू तोलेगा तुझे भी तोला जाएगा। तो आपने माफ किया, तो आपकी रूह का कानून है, आपको रूह का कानून है कि आपको भी माफ किया जाएगा, क्योंकि आपने माफ कर दिया। आपने बदला नहीं लिया तो माफ करने में ये है कि एक तो अपनी रूह के जो अंधेरे हैं वो दूर हो जाते हैं, नफरतें दूर हो जाती हैं, और इसका असल फायदा ये पहुंचता है कि माफी से आपकी रूह में नूर आ जाता है। तो माफ करना सबसे बेहतर है, क्योंकि वो शख्स जिसने जुल्म किया वो तो अपनी आग में जलेगा ही, लेकिन आप क्यों जलें? कि अगर सामने हो तो मैं उसका कीमा बना दूं। तो माफ करने में इस दुनिया में भी और आखिरत में भी खुदा आपसे प्यार करेगा। तो माफ करना बेहतर है। अगर आप ये भी पता हो जाए कि अपने अपने ने जुल्म किया है, आप हक पर हैं, तो वो शख्स जो है वो गलत है। इसके बाद अगर आप माफ कर देंगे तो आपका अजर कुरान में भी है, इन्नल्लाह मा साबरीन। आपका फल फिर खुदा कहता है कि मैं अपना दीदार करवाऊंगा, क्योंकि आपने क्या खुदा का दीदार नहीं किया? इसलिए मैं आपको आज समझाता हूं एक चीज, मौत के बाद बहुत से टनल हैं जहां से मखलूकात को गुजरना पड़ता है, ठीक है, लाखों टनल्स हैं। अगर कोई जालिम की रूह है तो वो उधर से गुजरेगी, कोई झूठ बोलने वाले की वो उधर से गुजरेगी, जैसी जैसी रूह है उसके अंदर से गुजरना पड़ता है। लेकिन एक टनल है मौत के बाद, मैंने देखा कि वहाँ फरिश्ते भी नहीं खड़े हुए, वहाँ वहाँ इम्तिहान और पूछताछ भी नहीं है, वो बिल्कुल खाली पड़ी हुई थी। मैंने फरिश्तों से पूछा, भाई यहाँ कोई अपना सवालों जवाब या पूछताछ का या कोई यहाँ कुछ भी नहीं होता है, ये तो खाली पड़ी है। कहा, यहाँ से वो गुजर सकता है जिसने माफ कर दिया हो, वो गुजर सकता है जिसने रहम किया हो, वो गुजर सकता है जिसकी निगाह इंसानों पर पड़ी तो अपने जैसा अयाल समझा होगा उनकी मोहब्बत में। खुदा से तो सभी प्यार करते हैं, खुदा कौन सा दिखाई दे रहा है? बंदे तो उसके दिखाई दे रहे हैं ना, तो जो उसके अयाल से ज्यादा प्यार करेगा वो खुदा का भी दिल जीत लेगा। तो कहा, यहां से वो गुजरता है जिसके अखलाक अच्छे हों। क्या हों अखलाक? उसकी जुबान से किसी को जर ना पहुंचे, अगर कोई कुछ दे नहीं सकता तो कम से कम दो प्यार और कोई मीठे बोल ही दे ले मोहब्बत में। यहां से वो गुजरता है इसलिए यहां फरिश्ते भी नहीं खड़े हुए, लेकिन वो खाली पड़ी हुई थी, ना अखलाक थे, ना माफ करना, ना रहम करना, ना इंसानियत के लिए उनके दिल दुखे थे, वो सारी खाली पड़े थे, वो सारी खाली पड़े थे। हालांकि वहां पर फरिश्ते भी नहीं खड़े रहे थे, नहीं लेकिन नहीं खड़े रहे थे, जैसे आपने हुजूर बोला, मैंने हमने वैसे ही लिखा है। अगर नहीं कहीं इजाजत देंगे तो इसको ठीक कर सकते हैं हम। नहीं खड़े थे।
जी नहीं खड़े हुए थे, शायद आपको ये जहाँ कह रहे थे नहीं खड़े हुए थे, खड़े। लेकिन गुजरे तो वो जिसने खुदा से प्यार किया। जो खुदा से प्यार करेगा उसका दिल इंसानियत से भी प्यार करेगा। हो नहीं सकता खुदा से मोहब्बत करे और इंसानियत पर जुल्म करे, तो बदला लेना उसमें सब जलते हैं। तो ये जहाँ पर हुजूर जी सफा खत्म हो गया जी, ठीक है। और का वीडियो जी ऑन करें जहां से। जी हाँ, ऑन करने से पहले कुछ मैं कहना चाहता हूँ। सर, वो एक सवाल था उसका नदीम का कि खुदा की मोहब्बत और वो मोहब्बत इंसानों के लिए, तो मैं उसे बता रहा था कि खुदा की मोहब्बत सब्जेक्ट है और मोहब्बतें ऑब्जेक्ट है, जी क्योंकि ईसा ने भी कहा है कि जो पहली मोहब्बत है वो ओरिजिनल है। ओरिजिनल मतलब जेन्युइन है। जी फिर कहा कि उसकी माने वैसे नहीं है, जी उसमें फिर वो रिलेटिव हो गया है। जैसे मैं कहूं कि कोई मुझसे पूछे कि वो ताज ओरिजिनल था तो ये क्या है, मैं कहूँ कि ये भी उस जैसा ही है। जी तो उस जैसे की मिसाल देकर मैंने उसे रिलेटिव कर दिया, जी वो असल नहीं है। अच्छा, तो मैं नदीम, मुझे याद है मैं बता रहा था कि आज ये मोहब्बत रिलेटिव इंसानों के लिए है। अगर इंसानों की दुनिया से निकल गए तो फिर कहाँ पे होंगे आप? वाह जिन्हों की दुनिया में होंगे तो फिर उनके लिए, वहां से निकल गए तो फिर फरिश्तों के लिए। लेकिन खुदा की मोहब्बत जो है वो असल सरचश्मे है जो कायम रहेगा, हाँ और जिन जिन जानों से गुजरते जाएंगे वो मोहब्बत रिलेटिव उनसे होती जाएगी, हाँ इनके मखलूकात बदलती जाएंगी साथ साथ। तो आज तो है ना कि इंसान हो जैसी, लेकिन ईसा ने वो तशरीह नहीं की कि उस जैसी मोहब्बत जो है रिलेटिव, जिन जिन जानों से गुजरते जाएंगे वो रिलेटिव मोहब्बत चलती रहेगी, लेकिन असल सरचश्मा जो है वो खुदा खुदा वाह की, वो नहीं बदलेगा वाह ना बदले सना सारी दुनिया कहे कि तू वाह हमें भूलता। तो ये भी उसमें आ गई। रिकॉर्डिंग कर दे जी हुजूर जी, हमारी रिकॉर्डिंग साथ चल रही है जी। तो ऐसा, एक कुछ चीज मांगने लगा था, जी हुजूर, अगर मुझे 1 सेकंड दे दे। जी जी हुजूर, पॉज कर दो रिकॉर्डिंग को या चलती रहे। जरा रोक दे, फोटो भेजूं। था उसको, उसने मुझसे कहा कि मुझे कुछ बता सकता है? मैंने कहा 2 हफ्ते बाद तेरी मौत बाकी हो जाएगी। तो जितना सूफिया सी सब ढेर उठी, क्या लगा बाकी उसको 2 हफ्तों में 3 दिन तो नींद नहीं। तो इसलिए जितने भी मजाहिब हैं ये वो मौत है जिससे हम भागते फिरते हैं, मैं वो करते हैं। अपना माइक ऑफ कर लीजिए। सॉरी कौन साहब, आप अपनी तरफ से कर दीजिए, क्योंकि आप होस्ट हैं, आप उधर से कर सकते हैं। शुक्रिया। जी मैंने कर दिया जी। ठीक है, अर्ज यह है कि ये वो मौत है जिससे हम समझते हैं कि जब दफनाने के लिए जाते हैं तो हम कहते हैं कोई और था, मैं तो नहीं, मैं तो सिर्फ किसी दफनाने के लिए आया। जी मुझे वाकया याद है कि अलेक्जेंडर द ग्रोस, उसने पूरी दुनिया फतह कर, क्या कर लिया, पूरी दुनिया पता कर ली,
ठीक है, ये उसके साथ मैच हो रही है, के रस्ते। आगे जाए, जी जरूर, ये मैच हो ओके, रही है। जी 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 जरूर, आगे चलते हैं जी हम, दूसरे चैप्टर पे आते हैं जी हम लोग, नहीं इसी चैप्टर को, काफी लंबा चैप्टर है जी, इसको आगे से पढ़ते हैं के हजूर जायद खान साहब जी। हाँ, वो तो अनगिनत कायनातें हैं, हर कायनात में उसके मुताबिक अपना रूप दिखाते हैं। जिब्राइल इंसानी रूप लेकर आता था, आके बैठ गया, फरिश्ते ले लेते हैं, खुदा की जात ले लेती है। अब मैं आपको एक और बता देता हूं, इंसानी रूप की आपने बात की है, हमारे वाले साहब जो हैं नमाजें वगैरह तो उन्होंने नहीं पढ़ी कभी, लेकिन अगर कोई शख्स चुगली करता तो वो कहते कि तू क्यों चुगली करता है, ये बुरे दिन सब पर आते हैं, शायद उस दिन आज अच्छा ना हो, वरना अपनी कश्ती कौन डबोता है, हमेशा उज्र करके दूसरे शख्स को बचाया करते थे और कहा करते थे कि अगर तू माफ करेगा तो वो तुझ पर मेहरबान होगा, यानी कोई बात पीछे सुननी गवारा नहीं, गवारा ही नहीं करते थे, खामोशी इख्तियार करते थे, बल्कि हमारी वालदा को भी कहा करते थे कि ये नमाजें, ये रोजे, ये ज़कात और ये तेरा कुरान पढ़ाना और फिर गलियों और नुक्कड़ों में चुगलियां करना, ये कैसी नमाज है। वाह, तो एक वाली जी साहब मैंने देखा बात का तौर, ये शख्स सूफी था जी अपने बात। जी वाह वाह, तो हुजूर आगे हम पढ़ते हैं जी, ये फरमाते हैं कि वाह, तो एक रात को दरवाजा खटका तो कहा मैं हूं, तो मैंने दरवाजा खोला तो वाले साहब तो गुजर चुके थे, एक 106 साल की उम्र में जी अमेरिका में वफात पाई, तो जी इजाजत मांगी मैं अंदर आ सकता हूं, उसी वक्त मुझे ये पता लग गया कि ये वालिद साहब नहीं हैं, ये तो खुदा ने उनका रूप लिया है। हाँ मैंने देखा वो आके बैठ गए, तो बैठ के मुझसे पूछते हैं, उस वक्त पता लगा कि तेरे बाप के अंदर जो रहम था, उस रहम की वजह से आज हाँ मैं उसका रूप लेकर तेरे पास आया हूं। वाह जी वाह, क्या बात है। वाह वो रहम की वजह से वो रूप ले लिया। जी, इसका जोर सुने जी, थोड़ा और मजीद आगे पढ़ो थोड़ा सा और पढ़ ले। जी। सुभान अल्लाह, हजूर जायद खान साहब, आप तो अब तो तसल्ली हो गई कि अब फकीर साहब कलीसा साहब बोलते हैं जी, कहते हैं सुभान अल्लाह, हजूर जायद खान साहब कहते हैं अब तो तसल्ली हो गई कि अब भी कोई, फुल स्टॉप। फकीर साहब कलीसा साहब जी, हजूर बिल्कुल बिल्कुल ऐसा ही है, ये जो सला रहमी है, और ये दिल जब नरम हो जाए, ये दिल जब नरम हो जाए ना, ये दिल जब नरम हो जाए ना, तो ये बहुत बड़ी बात है, ये सब बातों का निचोड़ है। फरी अर्क जो है वो इसी पे, अगर सारी इबादतें भी आदमी करे और दिल वही सख्त हो और गिबत करता फिरे और लोगों की चुगलियां करता फिरे और लोगों के दिल जलाता फिरे, दिल तोड़ता फिरे, तो फिर इबादतें किसी काम की नहीं। हजरत जायद खान साहब, करो मेहरबानी के, करो तुम मेहरबानी अहले जमीन पर, खुदा मेहरबान होगा अर्शे बरी पर। तो कितनी प्यारी बात है कि जिस तराजू में तू तोलेगा, तुझे भी उसी तराजू में तोला जाएगा, यहां ये बोला जाएगा, लफ्ज गलत है, जिसको मैं ठीक करूं यहां से, चलो कार्ड हो गया। हाँ, इसीलिए अभी आपने सुना होगा जी हजूर, बताना चाहता हूं कि नेकियां ये सब कोई रूई के पहाड़ है। जी एक चुगली नफरत जुल्म की चिंगारी
इस ऊन के पहाड़ों को जलाकर खाक कर देती है। देखा, ये ये नेकियां जिसपे हम इतराते हैं, ये नमाजें, ये ज़कातें, और ये सब रुई के पहाड़ है। जी जुल्म की एक चिंगारी, चुगल की एक चिंगारी, और किसी पे रहम ना खाना, किसी नफरत, किसी नपसंदीदगी की एक चिंगारी जलाकर ये सब पहाड़ों को खाक में मिला। वाह इसे बेहतर है ना ही पढ़ नमाज। जी, तो इसका हमने बड़ा ख्याल, जरूर, बेशक बेशक यहां पे शीशा साफ नहीं है तो फिर बड़ी मुसीबत आ जाए। जी। आप यकीन नहीं करेंगे, लेकिन मेरा मुशाहिदा बताता है कि जमाती अहमदिया की शक्लें ऐसी हैं, इतनी भयानक लगती हैं, इनके वो जो बड़े बड़े लीडर हैं, जी तो बहुत जैसे दो गाड़ियों के एक्सीडेंट नहीं हो जाते, हाँ जी तो इतनी बड़ी पोजीशन पर बैठ के ना जाने कैसी हरकतें की चेहरे बिगड़ गए। जी जी बल्कि जी जी स्टोर की शक्लें भी क्या होंगी, जैसे बिगड़ी हुई शक्लें इनकी। तो ये जब रहम निकल जाए, इखलास निकल जाए, इखलाक निकल जाए, मोहब्बत निकल जाए, तो फिर रूह का यही हाल। जी बेशक इसलिए हमेशा मैं हमेशा रहम की निगाह से सोचता हूँ। बल्कि अगर कुछ हो जाए तो पहले ये देखता हूँ, अगर मैं होता तो क्या होता जी इस हालात में। अपने आप को पहले बीच में डालता हूँ, जी अपने आप को जब बीच में डालता हूँ तो फिर पता लगता है कि फिर आदमी ढीला पड़ जाता है। हाँ जी जी मैं कुछ वाक्य यहाँ तो नहीं बता सकता, लेकिन कभी अलग बताऊंगा। जी सर बेशक जी बताऊंगा कि मोहम्मद कैसा सलूक करता था, फिर क्या बीती। जी जी मैं मुझे रहम आ जाता तरस, लेकिन खुदा को उसने ऐसे तरीके से पेश किया कि खुदा, एक बूढ़ा आदमी जब जानी हो जाए तो नफरत करता है खुदा के साथ। जी भाई तेरे था तो 13 हसीन तर बीवियां तेरी, और जो जिस औरत पे तू निगाह कर दे वो भी तेरी, तुझे तो कोई मसला नहीं है बुढ़ापे में। जी लेकिन मेरे साथ भी कुछ वाकया हुआ कि मैं अपने वालिद को कह सकता कि उनसे कुछ ऐसा वाकया होता हो गया, तो बुढ़ापे में आदमी लाचार हो जाता है। लेकिन वहां मैंने जो देखा कि उनको बड़ी लंबी किस्म की, ये इस्लामी शरीयत में दिलवाना चाहते थे, मैं बाद में बताऊंगा। जी जी जरूर जी चलो ठीक है, आप करें। जी जरूर ले जी इसको जरूर मैं आगे पढ़ता हूँ जी। आप फरमाते हैं तो कितनी प्यारी बात की कि जिस राजू में तू तो तोला जाएगा तुझे भी उसमें तो। अच्छा जी हाँ, इसीलिए अभी आपने सुना होगा जो मैंने कहा कि एक मौत के बाद राह है, वहां फरिश्ते भी नहीं खड़े हुए, वहां जी से ये गुजरता है जिसने खुदा, वहां से वो गुजरता है जिसने खुदा और इंसानियत से मोहब्बत की हो, जी रहम हो, इखलाक ऐसे हो, क्या बात, ऐसे ऐसे आलिश इखलाक हो कि जिससे बात करे उसके दिल को मोह ले, कोई तकलीफ न दे, कोई जर न पहुंचाए, और इतना रहम दिल हो कि किसी के दुख में उसके आंसू पहले आए। ठीक है, तो वो खाली पड़ी हुई थी। मैंने कहा यहां से कभी कोई गुजरता भी है कि नहीं? कहा कि सदियों में एक गुजरता है, बाकी सारे भरे हुए हैं, आ जाओ आ जा मेरे बालमा, तेरा इंतजार है। बाकी सारे वो सारे फंसे हुए हैं, कोई और सवाल है जी? प्रॉफिट अतर खान, तो जहाँ जी ये पेज मुकम्मल हुआ जी, आगे चलो की तो बात है, तो इसका वीडियो भी करते हैं जो वहां से गुजरते हैं ना, जी। जरूर वहां खाली पड़ी है, वो पता कैसे, जी उनकी भी स्पिरिचुअल साइंस है, वो भी देख रही होती है।
जी, गुजर के दे दिखाए। अच्छा वो है तो लाखों टनल, लेकिन वहां पहुंचते ही वो टनल आपको मग्नातीसी की तरह खींचना शुरू करता है जिससे आपका ताल्लुक होता है, बेशक वो खींचता आपको जब लाखों टनल मौत के सामने आती है। तो यहां से जो निकल जाती है वो बड़ा इलेक्ट्रॉनिक उनका वर्चुअल सिस्टम है निजाम, वहां से वो निकल रही होती और फरिश्ते भी उसके नूर को देख रहे, हाँ, पर देखते रहते हैं क्या कर सकते हैं। वाह अच्छा एक तो ये निकल जाती है उसके, लेकिन एक वो है जो इन टनलों के ऊपर बादलों में से गुजर जाती वाह, है। हालांकि उनका नकाम ऐसे है कि वहां से कोई निकल गए तो गए बादलों में से, जी लेकिन वो हाय फिर कहना पड़ता है खुदा से मोहब्बत के लिए एक जिंदगी नाकाफी। बेशक चलो ठीक है ये हो गया, जी हजूर। उसके बाद जी हम इसको हजूर वीडियो प्ले करूँ जी इसका थोड़ी सी कर दे ताकि जी। वो साउंड में देखना चाहे। ये वक्त तुम्हारे खिलाफ गवाही देगा कि ए हक तालक, वो ये है कि जीवन का मकसद ये था तो इसने कहा मुझे महल तक जाने दे, वहां जाके मैं अपने बीवी बच्चों में मरूं जाके। उसने कहा नहीं, मेरे आगे करें थोड़ी सी साथ 2 लाख गुलाम है पूरी, जी। आगे ले। उसके बाद लू क्या कहती है ये भी सुन लो, लू पुकारती है अंधेरों में, मुझे वापस लौटा दो, वापस लौटा दो, वापस लौटा दो, वापस लौटा दो। अब देखो मैं 4 बजे उठ जाता हूं, मौत के वक्त ये सरमायादार, ये मशहूर लोग, ये जो जालिम हैं, ये सब पीछे मुड़ मुड़ के देखते हैं, हाँ और जहां सब कुछ जमा किया हुआ है ये जमीन तुम्हें छोड़ के जा रही है पीछे की तरफ, आगे अधेरे होते हैं, और फिर अपनी रूह को देखकर ये डर जाते हैं, ये समझते हैं कि कोई भूत होगा, ये भूत नहीं है तुम। नहीं पढ़ा आपने चैप्टर? जी सर, थोड़ा आगे जाना पड़ेगा, वो हमने अच्छा, आगे चले हैं, तो मैं चाहता हूँ कि मैं चलता जाऊँ आगे। कोई नहीं देगा ना, तुम्हारा नबी देगा ना फरिश्ते देंगे, आ रहे हो दुनिया में, और पायलट ये कह के जान को फिर कभी नहीं देखा। आपको जबान काट कर जाता है, क्या फरमाने, मैंने 2000 में फिर ये कि आज के बातें हैं वो उनमें, और इंसानी हकूक भी है बस, कि कुछ जब भी मैंने कहाँ से है ये सब करते हैं, यूरोप में या पाकिस्तान? या बदला ले, माफ करना, उसकी मिसाल देता हूं मैं आपको। एक शख्स आप पे जुल्म करता है, आप उसे बदला लेना चाहते हैं, वो शख्स उस मुल्क से ही चला जाता है और कहीं दूर जा बसता है, आपको नहीं पता कहाँ पे है। हाँ जी, ये तो जो हमने सुना बदला था। लेने की आग है उसमें आपकी रूह जलती अच्छा वो ये तो सुन लिया था, जी, इससे आगे फिर और जो आपने घर बता दिया कि जिस तकड़ी में तू तोलेगा तुझे भी तोला जाएगा, ये तो बहुत पीछे हम आप। उसका कीमा बना, तो माफ करने में इस दुनिया में भी और आखिरत में भी जवाब या पूछ चीज या कोई या कुछ नहीं होता इस यहां से, ये तो खत्म। लेकिन गुजरे तो वो जिसने खुदा से प्यार किया, जो खुदा से प्यार करेगा कि मैं वो भी देखना जो बुरी राह है या इसी शक्ल में नजर आते हैं जो फोटो में, और दूसरी शक्लों में नहीं। एक चीज, दूसरी चीज ये कि क्या वो सिर्फ इंसानी शक्ल में नजर आते हैं?
या किसी और मलाइकों की शक्ल में, या किसी जिनात, या जो, अच्छा जी, इससे आगे हुजूर आपका वो पैराग्राफ शुरू हो जाएगा जो अभी हमने सुना था। अच्छा, और क्रिएशन से उनकी शक्लों में भी नजर आ सकते हैं। बड़ा अच्छा सवाल है आपका। जज़ाकअल्लाह। खुदा की जात कभी माँ के रूप में ली आ जाती है, कभी बाप के रूप में आ जाती है, लेकिन होता यह है कि निगाहें जब पड़ेंगी ना आप पे तो आपको एहसास हो जाएगा, आपका अंग अंग कहेगा ये मेरा, लेकिन थोड़ा सा एडिट कर दो। यूं समझ लें मुबारक आ गए। कहते हैं कि लेकिन अगर आप पीछे दूर देखें तो ये कहकर मैं या दूसरी क्रिएशंस में भी, जैसे हाँ जी, तो 22 साल तो गुजर चुके हैं, 106 साल की उम्र में अमेरिका में वफात पाई, तो इजाजत मांगी मैं अंदर आ सकता हूँ। उसी वक्त में ये पता लग गया कि ये वाले साहब नहीं है तो खुदा ने उनका रूप है। अच्छा, आगे बैठ गए तो बैठ के मुझसे पूछ गए, उस वक्त पता लगा बीमार में कि तेरे बाप के अंदर जो रहम था उस रहम की वजह से आज मैं उसका रूप लेके तेरे पास आया। वाह सुभान तो तसल्ली हो गई होगी कि अब भी कोई। हाँ जी, जी हजूर, आप इसको, मैंने कहा इस पैराग्राफ को हमने एंड से सुना है, हम थोड़ा सा पीछे चले जाते हैं अगर आपके पास टाइम है तो। जी जी, 36। लेने जी, अपनी कश्ती कौन ढूंढता है, हमेशा उजर करके दूसरे शख्स को बताएगा, और कहा करते थे कि अगर तू माफ करेगा तो वो तुझ पे मेहरबान होगा, यानी कोई बात पीछे सुन गवारा नहीं करती, खामोशी खामोशी अख्तियार करते थे, और बल्कि हमारी मानता को भी कहा करते थे ये नमाजें ये रोजे जकात ये तेरा कुरान पढ़ाना और फिर गलियों नुकरों में चोरियां करना ये कैसी नमाज है। अच्छा तो एक रात को दरवाजा खड़का तो कहा मैम, तो मैंने दरवाजा खोला तो 22 साल तो गुजर चुके हैं, 106 साल की उम्र में अमेरिका में वफात पाई, तो इजाजत मांगी मैं अंदर आ सकता हूँ। उसी वक्त में ये पता लग गया कि ये 22 साल नहीं है तो खुदा ने उनका रूप है। आगे बैठ गए तो बैठ के मुझसे पूछ गए, उस वक्त पता लगा बीमार में कि तेरे बाप के अंदर जो रहम था उस रहम की वजह से आज मैं उसका रूप लेके तेरे पास आया। सुभान तो तसल्ली हो गई होगी कि अब भी कोई। हाँ जी, अच्छा अल्लाह। जी जी हजूर, हमने जहां तक पढ़ लिया था जी, हाँ, तो अगर आप कहें फिर दूसरे चैप्टर पे चलें जी, इससे अगले चैप्टर। मैं अभी सुन रहा था जी, तो मैंने देखा कि नूर के तीर हैं, वो आगे भी हैं मेरे पीछे भी हैं, दाएं भी हैं बाएं भी हैं, वाह नूरों के तीर हैं, तो लगता तीर हैं वो यहां तक हैं, सामने भी थे पीछे भी दाएं भी बाएं भी ऊपर भी नीचे भी, लेकिन गौर करने में पता लगा कि वो नूर की जंजीरें हैं वाह वाह, जो खुदा ने चारों तरफ से घेरा हुआ है, कि अगर मेरा दिल कुछ कहे तो फौरन मुझे पता है बहुत कि वो क्या कहते हैं। तो मैंने ये अभी देख रहा हूं मैं कि वो तीर सारे यहां तक हैं,
दाएं भी तीर, बाएं भी तीर, आगे भी, पीछे भी, नीचे भी, कि अगर ये उफ भी करे तो वो भी मुझे पता लगे। वाह, तो ये नज़ारे अजीब है। वाह, दुनिया, मौत क्या चीज है? दुनिया में रहकर इंसान मौत से इतना दूर निकल जाता है कि मौत भी नहीं आ सकती उसके भी। बेशक। मैं यहाँ अपने एक हमारा मानने वाला है गीदो, हरकतें तो बड़ी अजीब सी करता है वो, उस पर भरोसा नहीं किया जा सकता। लेकिन जिंदगी में मेरे साथ इतना ही मुखलिस रहा जितना ये स्टेफन है। दिलो चांद, तो मैं देख रहा था कि जब मौत आई तो इसकी रूह निकली, तो अजीब जंगल हैं जिसके दरख्त करोड़ों करोड़ों मील ऊपर जाते हैं, तो इसकी रूह निकल रही थी उन फरिश्तों के जहनों में से, और फरिश्ते भी इसके पीछे पीछे थे कि इसको पकड़ ले, निकल ना पाए। तो आखिर में मैंने देखा कि इसके नूर की ताकत खत्म हो गई, तो ये ठहर गया। वो तो जहां पे ये ठहरा, वो जो जहान थे फरिश्तों के, उन्होंने घेरा डाल दिया, तो सामने मैं खड़ा हुआ था। वाह, डूबी जब दिल की नैया सामने थे किनारे, वाह, वो ना हो सके। अभी मैंने पूरा चेहरा अपना आसमानी नूर में देखा, पूरा ए सारा चेहरा। ये दुनिया की मैंने एक कहावत बयान की है, डूबी जब दिल की नैया सामने थे किनारे, वो फिर भी ना हो सके हमारे, जिनके लिए हम उजड़ गए बर्बाद हो गए। तो सामने मैं खड़ा था, तो इतने मुझे देखा तो पापा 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 कहता है, जी पापा पापा कहता हुआ आके मेरे कदमों में रो पड़ा कि आए, पापा मैं तो फंसा, अब मेरे लिए कोई नहीं है। तो जब ये कदमों में गिरा है तो मैंने इसे उठाया, तो पीछे नूरों ने, फिर घेरा डाला हुआ था, तो मैंने इसको उठाया, तो मैंने इसको अपनी बगल में डाल दिया। जी तो मैंने कहा, वही बात होगी जो मैं मुहावरे में कह रहा हूं, रूहानी प्यार डूबी जब दिल की नैया नहीं होता, कि जहां नैया डूबती है वहां मोहब्बत खड़ी होती। अच्छा, तो मैं इसको बगल में दबा के, क्योंकि ये ऐसे प्रवास कर रहा था और निकलने की कोशिश कर रहा था वो इसके पीछे पीछे, तो इसको मैंने बगल में दबाया, तो हम ऐसे प्रवास करेंगे। वाह, और वो देखते ही रह गए। तो मैंने उसको, इसको उस जन्नत में पहुंचाया जहां एक बहुत बड़ा एक ऐसा होटल था जो मशहूर था जन्नत में, जी वहां के नबी ठहरते थे। तो मैं वहां पे पहुंचा तो खुदा ने आवाज लेके कहा, इस होटल का मालिक ये होगा। वाह, तो वहां मुझे ख्याल आया कि रब इतने बड़े दुख उठाए मेरे लिए, बाकी तो मैं तेरे सामने ही हालात है, वो स्टेफन का भी हालात सामने ही है, जी लेकिन मेरे लिए तो बड़े मुखलिस थे। कोई शक नहीं है। जी, तो वो मैंने देखा कि नूर का हाथ आया, तो गीतों का रंग रूप बदल दिया। वाह, ये हमारा गीदो बंदर, जी ये गीदो हमारा, हमारे वाला ये जो गीदो है। बस ऐसे ही आया हाथ, तो इसकी रूह जो बिगड़ी थी वो भी ठीक हो गई, एक ऐसा रूप निकल आया। तो मेरे हाथ पकड़ के मुझे
ये करता भी ऐसा ही था वैसे, मेरे जी हाथ पकड़ के मैं सजदा करके गिड़ गिड़ा के बच्चों की तरह। आप यूं कह लें कि इसने मिशन के लिए इतना कुछ दिया है कि इसने कभी पूछा भी नहीं कि पापा वो दिया था तो क्या हुआ। जी तो ऐसे ऐसे लोग नहीं है। जी हजूर, मैं आपसे एक बात करूंगा इस वीडियो के बाद में। आपको जी मैं यकीन रखता हूँ आपको वो बात पसंद आएगी, लेकिन रिकॉर्डिंग में ना, इसलिए मैं अब नहीं करता। जी चलो ठीक है, बहुत शुक्रिया अब आपने आप बताया। आखिरी सुना दें बस, फिर जी ठीक है जी जी फिर बात। जी हम आखिरी चैप्टर पे आ जाते हैं जी। अब ये 400 450 सफ़ों की किताब है हजूर जी। जी, इसमें से 275 के बाद जी बाकी फिर हमें निकालना पड़ेगा। जी जी हजूर जी, एवरेज जो है ना जी हर किताब की, पचास इसमें कुछ ऐसे वीडियो हैं जो 275 का तो एक ही चैप्टर बन जाएगा। कुछ अच्छा चैप्टर हैं जो कि 10-15 चैप्टर सफ़ों के हैं, कुछ हैं 50। तो अच्छा जी एवरेज निकालेगा स्टेफन ब्रदर जूलियन के हर किताब में 275, 280 से ऊपर कोई किताब मिल जाए, तो तो छोटे फिर अक्षर मिला के वो। हाँ जी तो वो गाइडेंस कौन देगा, आप देंगे या वो देगा? जी मैंने उन्हें यर्ज किया हुआ कि एक दफा ये सारे आप कलेक्ट करके लोगों को पढ़ लेने दो, जो जिनको तरस रहे हैं, जो अच्छा, दे दो उनको। इसकी जी तरतीब बाद में लगा लेंगे जब ये वॉल्यूम के 100 चैप्टर कंप्लीट कर लिए ना, मैंने रिवीजन करवा ली लोगों से, जी जी फिर आप इसको एडिट करके छोटे बड़े किताबों की शक्ल में, ये तो दो चलो। किताबें बन जाएगी फिर। अच्छा, मैं समझ गया समझ गया, वो भी समझ गया, कहता ठीक है फिर किताबें एक दफा आने दो, बाद का काम मेरा है। क्योंकि 50-50 किताबें मुझे करनी पड़ेंगी, जी क्योंकि यहाँ जर्मनी की लाइब्रेरी है बर्लिन में, जी तो उसे 10 से किताबें देनी पड़ती हैं, तो वो पूरी रिकॉर्डिंग हो जाती है, चाहे कई सौ साल हो मुस्तकबिल में। जी अगर सब कुछ भी जल जाए तो वहां से रिकॉर्डिंग करके वो लाइब्रेरी आपको दे देगी कि मसीह ने ये वाह वाह तो वो हमें लाजमी देनी पड़ती है। इसलिए मुझे कोई 30-40 किताबें तो हर बनानी देनी पड़ेगी, बेशक तो ये 40-20 भी की जाएगी तो ये तो हजारों किताबें बन जाती। जी हजूर, ये तो बहुत लंबा प्रोसीजर है जी। मैंने अब आपस की बात है, मैंने अपने एस्टिमेट से कहा था कि 1 साल में हो जाएंगी, लेकिन जी हजूर 1 साल में तो क्या, ये 5 साल भी लिखते रहे ना जी, किताबें खत्म नहीं होंगी। जी, वो एस्टीमेट इसलिए किया ना कि जब गहराई में जाता है तो फिर पानी गहरा हो जाता पानी गहरा हो जाते हैं, है। पानी फिर बहुत ही गहरा हो गया जिस दफा हाँ तो। जी, प्यार का सागर हर तरफ लहराए, जू जू आगे जाऊं गहरा होता है। वाह जी, जी हजूर, 10वां चैप्टर जो अगर आप जैसे तो आगाज करते हैं जी, इसका नाम है खुदा पिला दे तो कोई प्यासा नहीं रहता। हाँ, इफ गॉड गिव्स वाटर नो वन रिमेन्स थर्स्टी। वाह वाह, तो इसके चंद पहले हाल हवाल के, आप कैसे हैं, फलां कैसा है, फलां कैसा है, ये 2 पेजेस हैं जी हाल हवाल के, वो छोड़ अच्छा देता हूँ जी, तो आपके ऊपर आता हूँ जी जहाँ आपका वाज शुरू होता अच्छा है। आप फरमाते हैं, प्रॉफिट अतर खान से एक नया पेज है जी। हुजूर मैं जहाँ से फिर एक और मेंबर हैं उनका सवाल ले लेता हूँ, तो वो आपकी बैत कर चुके हैं और तालीमात को दिलो जान से पढ़ रहे हैं, तो उनका सवाल यह है कि हजूर मुझे दिल में कभी कभी ये ख्याल आता है। अच्छा ये जी आपको याद आ गया होगा जी वो चैप्टर, जी कभी कभी ये ख्याल आता है कि मुझे ये आवाज आती है अपने अंदर के, तू बिल्कुल सही रास्ते पे है, जात पान की इसी तरह पैरवी करता जा, कभी और मैं तुझे एक जी हजूर मुझे भी वो याद आ गया जी, कभी आता है। और तुझे और मैं तुझे एक दिन मिलूंगा। ये उन्हें खुदा हक ताला की आवाज आती है अपने अंदर, तो पूछ ये रहे हैं क्या ये मेरी अपनी सोच है या मुझे खुदा की जात ये बात मेरे शऊर में डाल रही है। मेरा जी सवाल इनसे ये है कि उन्होंने उन्होंने सवाल किया जी ये, जहां से हजरत जायद खान साहब फरमाते, मेरा सवाल उनसे ये है
आगे से मैं जवाब के रंग में सवाल कर रहा हूं। क्या जो जी, आप जहां से फरमाते हैं हजूर जायद खान साहब, मेरा सवाल उनसे ये है, उन्होंने सवाल किया, आगे अच्छा से मैं जवाब के रंग में सवाल कर रहा हूं, कभी जी कभी सवाल क्यों आता हाँ ये है? अजी अजी जब मोहब्बत या कोई दिन बीच देता है, जब मोहब्बत या कोई दिन बीच देता है, तो खुदा कहता है, मैं हर पर्दे ऐसे खोलता हूं कि हर लम्हे हर घड़ी एक ही सवाल आता है। हाँ, जब कोई बीच देता है क्या? जब मोहब्बत या कोई दिन बीच देता है, जी बीच लिखा हुआ, जी सुनने में ऐसा ही बोला गया होगा, तो आप अगर बता दें इसका इसका ये सही लफ्ज है, तो वरना इसको बदल देता हूं। फिर बताएं जरा। जब मोहब्बत या कोई दिन बीच देता है, कोई दिल कोई दिल बेच देता है, हाँ, ये दिल है, दिन नहीं है जी, तो मैं ये ठीक कर दूंगी यहां से। वो ऑडियो में जी ये प्रॉब्लम जरूर आई होगी, वो हम सुनेंगे अभी, तो वो ठीक हो जाए, इसीलिए जी हम बैठेंगे ताकि इसको करेक्शन की जाए फाइनल। जब कोई दिल बेच देता है, तो खुदा कहता है, मैं हर पर्दे ऐसे खोलता हूं कि हर लम्हे हर घड़ी एक ही सवाल आता है। मुझे वो गाना याद आ गया, कभी कभी मेरे दिल में ख्याल आता है कि तुझे बनाया गया था मेरे लिए। भाई, जब कभी कभी ख्याल आता है, तो बाकी जो वक्त है उनमें ख्याल कहाँ चला जाता है? हाँ ये भी पता करो। इसका भाई पता कराएं, मेरी बात समझ रहे हैं ना आप? जब आपने बेच ही दिया, आपने दिल को बेच दिया, तो दिल को बेचा, तो वो मोहब्बत के हाथों बिक गया। हाँ अगर वो मोहब्बत के हाथों बिक गया, तो खुदा की जात तो मोहब्बत से बहुत आला अफजल व मावरा है। वाह वाह वहां तो एक ख्याल भी आ जाए, तो मैं सही रास्ते पे हूं, तो दूसरा शक की गुंजाइश ही कोई नहीं। शक की गुंजाइश। तो अब मुझे 50-55 साल मिशन में हो गए कमोबेश, जो एक ख्याल आया था, जबकि बहुत जल्द मुलाकात होने वाली है, जी वो ऐसी मुलाकात हुई कि उसके बाद सवालों की दुनिया पीछे रह गई। जी तो वो गाने वाला कहता है, कभी कभी मेरे दिल में ख्याल आता है कि तुझे बनाया गया है मेरे लिए। तो जो कभी कभी तो आ गया, तो वो बाकी जो वक्त है वो किसके ख्याल में होता है? हाँ कोई है नजर में, कोई है दिल में, यही कोई वाह पहलू में है और कहीं सोच और किसी के लिए। तो पिछले लेक्चर में भी बताया था, पहला ख्याल खुदा का होता है, दूसरा ख्याल खुदा का जो है, दूसरा ख्याल जो है उसमें गड़बड़ हो जाती है। मैं दोबारा पढ़ता हूँ जी, पहला ख्याल खुदा का होता है, दूसरा ख्याल जो है उसमें गड़बड़ हो जाती है, शकूक व बिल्कुल शुबहात आ जाते हैं। पहला ख्याल यहया को ये आया कि मैं ईसा को उस ईसा की जूतियां उठाने के काबल नहीं हूं, पहला ख्याल था। ये इसका पहला ख्याल था कि मैं उसकी जूतियां उठाने के काबिल भी नहीं था। अच्छा यहां से थोड़ा सा मैं मालूमात में इजाफा कर दूं। जी वो यर्दन का दरिया था जैसे रावी होता है। अच्छा ये उस तरफ था ईसा इस तरफ था वाह लेकिन दोनों देख सकते थे। वाह, तो ये अपने हवारी को पानी में डुबोकर पथरसमा देता था जी किसके नाम पर? यहूदियत मूसा के नाम हो सके, यहीया। जी, और देख किसको रहा है सामने? किसको देख रहे किसको? हैं? ईसा को जी, जी ईसा। शायद ये मालूम आपके जहन में ना हो तो मैं बताऊं। जी अच्छा पथरसमा दे रहा है मूसा के नाम पर यहूदियत के और देख रहा उसको है। ईसा को जी, अच्छा हाँ वो उस यदन के पार वो भी खड़ा होता तो वो भी तमाशा देखता था या का जी कि ये क्या कर रहा है। अच्छा तो जब ये भी पतस्मा देता था कौन? ईसा जी, हाँ जी तो ये पतस्मा देता था खुदाए वाहिद बेटा और रूह कदूस के नाम।
होली स्पिरिट के नाम पे। जी बिल्कुल। और ये भी देख रहा होता है, वो भी बथुआ दे रहा है, तो इसको ये बात बड़ी अजीब लगती थी जी कि मैं तो मूसा की शरीर पे पदस्मा दे रहा हूं जी और ये देता है अपना बाप के और अपने नाम पे, और रूहुल कदूस, रूहुल कदूस जो है उसको भी तीसरे नंबर पे रखा हुआ है इसने, जी यानी कि ये नहीं कि बाप रूहुल कदूस और फिर बेटा, नहीं, रूहुल कदूस बाप के बाद फिर बेटा आ जाता जी है। तो फिर एक ऐसा वाक्य हुआ जो मैं आपको बताने लगा हूं कि ईसा इधर खड़े हुए बाप बेटा और रूहुल कदूस पे पतस्मा दे रहे थे, जी तो उधर एक औरत को याया पतस्मा दिया था, जी पता वो औरत कौन थी? नहीं सर, इसकी वालदा थी हाँ ये बात, जी। अच्छा मरियम को दे। तो देखो मरियम पतस्मा ले रही है मूसा का याया से, जी बेटा इधर खड़ा होकर देख रहा है, वाह। मोहब्बत में ऐसे जमाने भी आए। वो जी नहीं मानती थी अपने बेटे को कि ये मसीह, ये देखा देखी होती रही। जी अरे तो एक दिन ये ईसा अपने भाइयों के साथ कचरे में बैठ कर कहा, वो जो पतस्मा दे रहा है ना, तोल तोल के दे रहा है, जी अगर हम उसकी तरफ चले तो आप कश्ती का लगा दे साहब, कितना कोई 5 मिनट में उधर पहुंच गए, चेहरे साफ नजर ना आते हो लेकिन पता लग रहा होता था। जी ये पहुंचा, याया को खबर नहीं हुई, तो ये उस लाइन में लग गया ईसा जहां पे वो पदस्मा योदेव के नाम पे दे रहा था। जी बड़ी सुनहरी बात है, तो ये रिकॉर्डिंग में आ जाएगी। तो इसने मुझ पाया बता, किसने? ईसा ने जी वो समझे कोई मेरा ये मन है, हमारा है, यहूदी कोई भाई है मनी सही, तो जब सामने आया तो या कहता था मुंह अपना, वो क्योंकि गर्मी बढ़ ज्यादा होती थी, वो कहता मुंह खोलती है मैं नीचे बिठाऊं पानी के अंदर। उसने मुंह खोला तो इसने देखा ये तो वो यदन के पार बाप बेटा हरूल का दुखना भाई, तो उस वक्त ये हिल गया। जी बाइबल कुछ भी तो नहीं बताती, जहां बाइबल की पहुंच खत्म होती है वहां से मस्जिद जमा शुरू होता वाह जी है, खुदा का दिल बताता है। अभी कभी जब आती है फूलों पे ये बहार, नगमों में अपना किस्सा सुनाती है बार बार, रातें थी चांदनी जो बन पे थी। ये तो निगाहे खुदाई है जो माजी में पहुंच जाती है। वाह तो जब ये देखा तो इसे झटका खा गया, तो इसे एकदम याद आया कि ये जो सामने अब खड़ा है ये तो बाप के बाद कहता है मैं हूं बेटा और रूह कुदूस, तो मैं इसको मूसा के नाम पर, क्योंकि उसने ये भी सुना हुआ था कि वो कहता था कि मूसा तो ने तो तुम्हारी शिकायत की थी और जी इब्राहिम से पहले मैं हूं, तो ये कुछ झटका था गा गया, क्योंकि रवानियत इसकी वहां पे थोड़ी लिमिटेड टिक टिक हुई, तो इसने कहा कि मैं वो नहीं हूं जो तोल तोल के दे। तो ये घबरा गया जाइए, तो इसने कहा कि मैं तो खुद चाहता था कि तुझसे पतस्मा लूं। उसने कहा वो होने दे, अगर तू चाहता था कि मुझे पतस्मा ले तो तू सामने खड़ा है कि ये बात कभी की हो जाती है। जी अब तो ये ख्याल है कि मैं तो खुद चाहता था कि तू इसे पदस्मा दूंगा। जी अब हो सजना जब तक वफा चले, तो इसने उसको पानी में नीचे तो किया, अभी को समझ ना लगे कि मैं मूसा के नाम पे कितू या किस नाम पर,
क्योंकि वो तो कहता था कि मैं तो बहुत बड़ा हूं। तो पानी में दिया, ये अभी थोड़ा सा उमकुम हो गई इसकी, तो ये निकला पानी से। तो अब वो हमारी, इसके भी खड़े हुए 12 ईसा के, उसके हजारों खड़े हुए। वो बड़ा मशहूर था यार, जी उनने निकल के अपने पानी को, अपने बालों को झटका दिया ऐसे करके, फिर आसमान की तरफ मुंह करके उसने कहा, वो देखो वो जाइए को, और वो जो हजारों खड़े हुए थे अपने, वो देखो आसमान पर। वो बिल्कुल वही बात आ गई जो मसूर ने कहा था कि वो देखो खुदा की साथ मुझे कह रही है, जी वो देखो खुदा की रूह कबूतर की सूरत में नीचे आ रही। जी बात यह कि कबूतर बेजार होते हैं ना, तो खुदा की जात भी बेजार है। नहीं कभी कबूतर किसी को नुकसान पहुंचाते देखा? जी आज नहीं है, सही है लोग, तो खुदा किसी को कभी जर नहीं पहुंचाता। वो देखो खुदा की रूह कबूतर की शक्ल में मेरे ऊपर आ रही है और कह रही है कि मैं उसका प्यारा बेटा हूं, जी और मेरी सुनो, इसकी सुनो, खुदा कह रहे हैं। अब सब हक्का पक्का थे, यही भी हक्का पक्का था, हजारों वहां लोग खड़े, वो भी इसके मानने वाले भी, और ये आवारी भी, सब बंदे। तो यह कहता है कि हमें ना वो कबूतर नजर आए, वो ना वो क्या कहते हैं खुदा नजर आया, तो हमारा तो वैसे ही काम कर दिया इसने। और खुद खुद बोले जा रहा है उसने, वो खुदा का नूर कबूतर की सूरत में आ रहा है और कह रहा है ये मेरा प्यारा बेटा है। वहां पे आके इसको, इसका जो थोड़ा बहुत था ना कि मैं जूतियां भी नहीं उठा सकता और मैं पतस्मा, ये फिर अपना बहुत खिलाफ हो गया ईसा के, जी तो वहां जो हजारों लोग थे वो भी खिलाफ हो गए, तो वो जो मानने वाले थे वो भी कहने लगे, बाद में कहा कि वो हमें तो कोई दिखाई नहीं दिया, लेकिन दिखाई जिसको दिया वो था ईसा। जी बस वहां पर पहुंचकर फिर इसने, इसकी सोच ये आई कि ये हमारे मूसा की शरीयत को खत्म कर देना चाहता है। तो बस वहां से आके इस याये ने फैसला किया कि वो इसके खिलाफ जाए। देखें ये ऐसा भी होता है, वरना अगर ये इसकी रूहानी खुली होती, या ये कह देता ईसा से वहां पे खड़े होकर, मैं मानता हूं कि तू खुदा का बेटा है, तो जरा मुझे भी तो दिखा। वाह तो इसकी निगाहों से फिर इसकी रूहानी इसे मूसा के दौर से निकल कर ईसा के दौर में आ जाती, तो वाह ये देख, देख हाँ ये देख लेता फिर, क्योंकि इसने कहा था कि याया तो आएगा, वो कह रहा था मैं तो हूं ही नहीं, वो अलाया, हाँ जी उन्होंने कहा तू ही अलाया है क्योंकि अलाया के साथ खड़ा हुआ है, तो वो देखने के लिए आया, अलाया मेरे साथ खड़ा हुआ है। वो फिर ईसा की तालीमात को और ईसा को मसीह मानना पड़ता चलना पड़ता जी है जी, वैसा तो फिर ये देख लेता। तो ये पेचीदा मामला जो हुए हैं, किसने इनको हल किया है? लाल किताब ये जरूर आपने जी, बस इस जमान है जी, खुदा ने। की ना जी, खुदा की 2000 साल हो गए इन बातों की किसी को, खबर नहीं थी। ना यहूदियत को, ना ईसाइयत को, ना मुसलमानों को, ना मोहम्मद को, किसी को नहीं। तो इस लाल किताब ने तारीख के वो मसाइल हल कर दिए जो लाखों साल भी ये गुलजन पड़े रहते, हल नहीं होते। नहीं होना चाहिए तो ये मैं बता रहा था यदन के पार क्या होगा। जी। जरूर बहुत शुक्रिया जी। यहाँ से जरूर आगे आपने पढ़ा जी कि कोई है नजर में, कोई है, कोई पहलू में है, कोई सोच में, और किसी के लिए। पिछले लेक्चर में भी बताया था, तो पिछले लेक्चर में भी बताया था, पहला ख्याल खुदा का होता है, दूसरा ख्याल खुदा का होता है, दूसरा ख्याल जो है उसमें गड़बड़ हो जाती है, शकुक व शुबहात आ जाते हैं। पहला ख्याल याहिया को आया कि मैं ईसा की जूतियां उठाने के काबिल नहीं हूं, और इसका
पहला पहला ख्याल था कि मैं उसकी जूतियां उठाने के काबिल भी नहीं था, और पहला ख्याल उसको ये आया कि मैं उसकी बैत कर लूं और कुजा के ये मेरी बैत करे, ये पहला ख्याल था। या यह है नबी, तो वो बस पहला ख्याल जो है वो जीवन का आखिरी ख्याल बन जाए तो बेहतर है, इसके बाद सोच में गड़बड़ हो जाती है कि कभी कभी आया कि तू जैसे उनको आया सही रास्ते पे थे। तो इसके बाद कभी कभी वो ख्याल के मुतल्लिक खुद सोचता था या तो पूछते पूछते उस ख्याल के अंदर शकूक व शबात निकल आए, और फिर उसने एक पैगाम भेजा जेल से या ने, क्या तू वही है जिसने आना था या हम दूसरे की इंतजार करें। तो उस वक्त इस था, और अंधे देखते हैं लंगड़े जहां चलते हैं, मुबारक है मुबारक है तू मुझ पर हमला आवर हुआ, ये मुबारक है वो शख्स जो मुझ पे हमला आवर ना हो। जी। और ये क्या हुआ कि जो तेरा पहला ख्याल है वो तुझे वफा क्यों नहीं दी। उसने आखिर तक, जब उनको कभी कभी ख्याल आ जाता है तो बस अब उस ख्याल के बाद जो है उसमें कोई और गुंजाइश ही नहीं रहती। अब तो इस ख्याल के बाद के क्या मैं सीधे रास्ते पे हूं, अब तो इस ख्याल के बाद जो रह जाता है वो जिंदगी का सफर है, जो ईमान लाने से शुरू हो जाता है कि ये जीवन वफा और आखिरी सांसों तक देना है। तो बस समझ लें अब ख्याल पीछे रह गया, सफर शुरू हो गया, अब तो कोई गुंजाइश ही नहीं है पीछे की तरफ देखने की, और जहां मोहब्बत बिक जाती है वहीं से तो खुदा की मंशा शुरू होती है। बस अब सफर ये है कि जो तीन वादे दिए हैं बैत के, इनको आखिरी सांसों तक वफा मोहब्बत इलाही और इस्तकामत के साथ बगैर शकूक व शुबात के पूरा करना है। बिल्कुल इसमें बहुत से लोग जो आए भी और चले भी गए, छोड़ छोड़ के, तो पहले ख्याल में तो उन्होंने जो छोड़ी थोड़ी बहुत जिंदगी दी वो दूसरे ख्याल के अंदर असरअंदाज जी दुनिया और आगे पीछे की दौड़। तो खुदा कहता है मेरा पहले ख्याल ही जो है वो जीवन का आखिरी ख्याल है, तो ये जवाब काफी है इसलिए इनके लिए। पूछ लें इनसे क्या ये मुतमिन है या कुछ और अर्ज करूं। जहां पर हुजूर ये सफा मुकम्मल हुआ तो जी इसका अगर आप कुछ बयान फरमाना चाहें, वरना इसका हम वीडियो जहां से ऑन करते हैं। जी थोड़ा सा ऑन कर दें, जी लेकिन यहाँ पे एक बात है वो जी सर, बड़ी जी काबिल तवज्जो है कि खुदा खुद कहता है कि मैं सामने खड़ा हूं अपने लोगों को कि वो दूसरा ख्याल ना है। लेकिन वाह आप मुझसे पूछें खुदा का, मैं कहूँ वो खराब है, उसके बाद दूसरे ख्याल की गुंजाइश है। नहीं जी, अब तो आते हैं मुसलमानों में, तो वो भी और सूफिया भी कहते हैं कि अगर खुदा भी सामने खड़ा हुआ और मोहम्मद ने कहा ये तुम्हारा खुदा नहीं है, हम उसे भी नहीं मानेंगे। बिल्कुल ऐसे कहते हैं जी। तो पता लगा कि मोहम्मद ने ऐसी गड़बड़ कर दिया, इतने काम उलझाओं में कि खुदा की जात खड़ी हो और वो कहें कि मोहम्मद गवाही दे के ये खुदा है। अगर मोहम्मद की खुदाई गवाही से मानना है तो मोहम्मद क्या चीज है, वहां तो अनगिनत जहान है, इसकी तो बिल्कुल पहुंच भी नहीं वहां गवाही की, तो कितनी गलत बात हो गई कि हदीसों में है कि वो खुदा का रूप भी ले सकता है, क्योंकि खुदा अच्छाई और शर है, लेकिन मोहम्मद का रूप नहीं दे सकता। देखो इन्होंने ऐसी ऐसी शैतानियत, वो चाहता भी यही था। पहले तो वो जमा रहा अबलीस, लेकिन एक मुकाम पर पहुंच कर उसने बिल्कुल ही ढला छोड़ दिया ईसा को।
पहले बड़े मसूबे थे उसके कि ये करेगा तो मैं ये करूंगा, ये करेगा तो ये करूंगा। लेकिन एक दिन ईसा ने एक ऐसी बात की हवारियों से कि उसके भी कान खड़े हुए थे, वो भी सुन रहा था, कि जिंदगी और सच्चाई का रास्ता मैं हूं, मेरे बगैर कोई खुदा से नहीं मिल सकता। जी जब उसने ये सुना तो उसके भी हवारी है ना, असाब को दोस्त कहा जाता है, उपन शैतान ने अपने हवारियों से कहा बस अब हम इसे खुदा छोड़ देते हैं, जो चाहे करे। उसने कहा भाई, हवारी ने पूछा ये क्या, कहा जो आज इसने बात की है मैं खुदा से नहीं मिलने दूंगा इसके मजहब को। और वाकई उसके बाद ये ईसाई फैली, कैथलिक आए, उन्होंने ईसा के बगैर खुदा से नहीं कोई मिल सकता। उसकी सोच, उसकी अकल पे गौर करें। ईसा मोहम्मद के भी टक्के लगा रहा था, लेकिन एक दिन मोहम्मद ने एक ऐसी बात कह दी, वहां पहुंच के अबीद ने कहा चलो उठो अब इसे खुदा छोड़ो। जी ये अब क्यों, काश ने आज एक ऐसी बात कह दी कि मेरे पास नमी नहीं आ सकता, वो बाकी हम बाद में करेंगे। जी वही है नहीं फिर लानत से इस मजहब के ऊपर, 1400 साल वो इतनी बड़ी लानत है। फिर एक दिन मोहम्मद ने ऐसी बात कह दी, वो खिलखिला के हंस पड़ा अबलीस, कहा कि इसका रास्ता उमर का शैतान भी छोड़ देते हैं, हदीस है, जी आपने नहीं पढ़ी, मैं सुना देता हूं, अबू हुरैरा से है ये कोई, कि जब उमर को आते देखता है तो वो रास्ता छोड़ के दूसरे रास्ते पे चला जाता है और शैतान के पात लग जाते हैं, पात देते मरता हो जाता है। उसने जब ये बात सुनी ना तो उसने अपने आवाज से कहा बस ठीक, ये जिसको देख के ये कह रहा कि मेरे पार निकल जाते हैं, उसको तो उसने अब गुलाम अबू लूलू से मरवा दिया शैतान ने, जी मुसलमान वो अबू लूलू, और मुसलमान होकर उसने एक दिन फैसला कर लिया कि मैंने दो धारी चाकू से मारा, पहली सफर में जाके बैठ गया, एक गुलाम से कतल करवा दिया उसने, जिसको कहता था कि इसको उम्र को देखे मैं उसके पास छूट जाते हैं। फिर वही काम नहीं किया उसने, फिर इनके खलीफा को ऐसा लड़ाया, ऐसा लड़ाया, ऐसा लड़ाया कि उस्मान भी कत्ल हुआ, फिर जी उमर भी कत्ल, उस्मान भी कत्ल हुआ, आयशा की अली की लड़ाइयों से 20-20 हजार आदमी, बेशक इतनी नफरतें थी कि थी। तो ये जब ये इस्लाम फैला था, जब तक फैलता था, जब इनकी अपनी लड़ाइयां नहीं होती थी, अक्सरियत इनकी अपनी लड़ाइयों से फारग ही नहीं होते थे, जी तो फिर वो रोम वाले भी हाथ पे हाथ डाल के देखते थे, तो ये बुजुर्ग आपस में लड़े तो मुझे क्या करने की जरूरत है, पहले जी बुजुर्ग आपस में तो मिटाए। अगर किसी चीज को मैं समझ पाया हूं इंसानी तारीख की, जिनों की, फरिश्तों और दूसरी मखलूकात की, वहां मैं समझा जब खुदा ने कहा मैं तुझे अपनी आंखें देना चाहता हूं, तो खुदा ने अपनी आंखें, वो मेरी आंखों, फिर मुझे तमीज आई कि ये जहां क्या है। ठीक है, तो ये सुन लिया तो रिकॉर्डिंग इसके मुताबिक होगी, इसको भी कंफर्म कर दें फिर। जी जी बहुत शुक्रिया जी हजूर। यहाँ पर मैं एक छोटी सी एडिशन करूंगा आपके हजूर। जैसे वो इंग्लैंड के एक मेंबर है ना, तो नाम तो नहीं लेता, उन्होंने जहाँ तक कह दिया था कि ये जो आप कच्चा चट्ठा करते हैं ना अम्बिया का, ये बताओ वो बताओ, अगर खुदा खुदा भी मेरे सामने आए ना जी, तो मुझे कहे कि ये बता, मैं ये तो मान लूंगा कि हाँ जी जायद खान साहब मसीह जमा है, खुदा बड़ा मेहरबान है, लेकिन मैं खुदा से भी माफी मांग लूंगा जी कि ये काम मैं अंबिया के खिलाफ नहीं करूंगा। बिल्कुल बिल्कुल।
इसकी शक्ल इतने छा गए हैं इसके ऊपर, वो इसके पीर जिसने गुलाम अहमद कादियान का काम खराब कर दिया था, जी, मसीह का, इमाम मेहदी का, मसीह तो नहीं था वो, तो वो सूफी तो गिर गई है, नीचे चली गई, लेकिन ये बहुत पछताएगा क्योंकि मैंने देखा इसकी शक्ल को, इस पे जिन्नात इतने क्या कहते हैं मुसल्लत हो चुके हैं, और मोहम्मद क्या और वो क्या सब जोर लगा रहे हैं कि ये इस मिशन में ना आ पाए, ये तो कभी एक दिन बहक जाता है, एक दिन फिर रोता है, जैसे वो दुआ पढ़ के रो पड़ा, हमारी नमाज पढ़ के एकदम फिर दिल सख्त हो गया बाद में, तो मुझे इसे शख्स से कोई तवक्को नहीं है जी जरूर, उन्होंने किताब भी वापस भेज दी थी कि जी मैं जी। तड़प गया और मुझे पढ़ के, अब नहीं करूंगा, दोबारा हाँ वो बैत भी दोबारा भी तोड़ दी उसने, भी छोड़ दीजिए। हाँ जी, अब तीसरी बैत नहीं होगी इस शख्स, हाँ इसका तो यहां तक बताया गया है कि यहां तक वो रगला सकते हैं इसको, ये जो सूफी गिर चुके हैं, कि फिर आएगा मिशन में, कहेगा मैं आपको कुछ देना चाहता हूँ हदिया, ये आप इंग्लैंड में, तो फिर कत्ल की नीयत से आएगा, अच्छा, ये बताया गया कि मैं अपनी टैक्सी लड़ने में ला रहा हूँ, आप आए हैं, तो ये पूरा प्रोग्राम बना देगा कि मैंने मार देना है। तो इसी तरह मोहम्मद था, और वो थे इसके जो साहबा गिर गए हैं, ये खुद भी तो फंस गए नीचे 10 दोस्तों में, जी मोहम्मद, तो इसने पीर मेहर अली को उसको इतना पागल कर दिया था कि उसने पूरा प्रोग्राम बना लिया था 400 पठानों के साथ, अगर आएगा तो हम इसको जान से मार देंगे, जी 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 तो अपना गुलाम अहमद कादियान को फिर बताया गया कि माना जा, मतलब इन्होंने मार ही देना था। और देना तुम्हें। हाँ, कितने पीर, कितने मेहर अली, कितने तेरी सना, ये सना इसको जो मोहम्मद की नजर आती है। हाँ हाँ जी, मैंने देखा है, आप यकीन कीजिए, गुरु गोविंद सिंह वो भी नीचे फंसा हुआ, ये सूबे भी नीचे ही फंसे गए, ये बल्कि वो नानक था जो यूनिवर्सल टीचिंग दी उसने, लेकिन वो सारी टीचिंग इसने बिगाड़ दी, क्या कहते हैं गोविंद सिंह ने, जी वो नाना के बाद भाई अंगद वो भी उसी नक्शे कदम पे चला, अर्जन देव भी, उसके बाद एक फकीरी की तलवार, एक लड़ाई की तलवार, फिर जितने भी गुरु आए हैं गोबर सिखता, इन्होंने वही इस्लामी शरीयत कायम की, उधर से छुड़ा गया, तो ठीक है, इनको तो वाकई उसने सही कहा, ये इतना फंस गया, इसके चेहरे पे मैंने 10 चेहरे जी देखे, बल्कि मैंने तो इसको ब्लॉक कर दिया, कुरानी आयतें पढ़ पढ़ के हमारी तालीम देते हैं। हाँ जी, बड़ी नई चीजें हमसे सीखी हैं जी। बताओ कुरान से रहें जी कि इनका भी यही मतलब है, इनका भी यही मतलब। ये भी हमारा भी यही है, चलो खैर। जी हजूर, मैं यहाँ हजूर रिकॉर्डिंग खत्म कर दूं जी यहाँ से, या कुछ और कहना चाहेंगे आप? मैं तो नहीं कुछ कहूंगा, जी मैं रिकॉर्डिंग बंद करता हूँ जी। जरूर, बहुत शुक्रिया यहाँ पे। मैं भी जी हजूर, रिकॉर्डिंग स्टार्ट होगी। जी, तो वो मैं ये बाज़ोकात खरबों जहानों में एकदम पता लगता है कि खुदा का दिल यहाँ भी था, यहाँ भी था, यहाँ भी वाह था, अब तो मैं तो एक ही जगह भी हो सकता हूँ, मैं खुदा की जात थोड़ी हूँ, तो खुदा ने मेरे खरबों क्लोन बना दिए, जी, और वो मेरे ही हैं वैसे ही हैं जैसा मैं हूं नूर, तो एक ही वक्त में
वो हर जहानों में होते हैं। तो मेरा काम जो था वो क्या रह गया, खुदा ने कहा तेरे लिए अब खुशी नहीं, खुशी तेरे जैसे खरबू बना दिए हैं, अब तू जो है तेरा काम ये है कि तू मेरे पास आया अच्छा तो इसी तरह आप देखेंगे कि मौत के बाद जो फिरदौस में आगे पीछे कि एक वक्त में लाखों दुनिया में वो था अतर, ये कैसे हो गया, तो वाह अतर के वो कदमों उसने वो बना दिए क्रोन। जी तो ये मैं बता रहा था कश्याना का कि मैं अजीब हो गया, मैंने तेरे जैसे अनगिनत क्लोन देखे और एक का हुसन दूसरे से हुसन थे ओरिजिनल, तू थी, तुझे कई हुसन के रूप दिए थे। तो मुझे भी, मैं नहीं लगता था कि यही है या वो है, तो नूर की गहराई से मैं देखता था जोर की खींचकर, तब पता लगता था कि ये क्लोन है। वाह तो मुझे कहने लगी कि तेरे भी हजार हाँ रूप है, मैं भी निगाहें खींच के देखा करूं। मैंने कहा तू जितनी चाहे खींच ले, तेरे नूरों की पहुंच मुझ तक नहीं है, तुझे तो मेरे क्लोनों का भी नहीं पता लग सकेगा कि असल है कि नकल है। जी अच्छा कहा फिर ये कैसे, मैंने कहा 30 साल के बाद मेरी इनायत थी कितनी यहां तक। बेशक खुदा ने कहा था ये किसी और की होती ना, इसने उसको अभी तक जेल करवा दी होती। जी और यहां तक बताया कि अगर मोहम्मद या ईसा होते वो हाल करती है, तो उनके पास इतना सब्र था कि वो 30 साल गुजार जाते। नहीं जी, हाँ वापस गारे हीरे में जाके बैठ जाते जी। जी फिर बैठ जाते, बल्कि और भी वो है गार है। तो अब मैंने तो मजबूर नहीं किया, लेकिन आयशा को मैंने हर रैली में देखा, मेरे के आई हुई थी वाह दूसरी तरफ छोड़ बैठी, एक्टिविस्ट है, स्पिरिचुअल एक्टिविस्ट। तो मोहम्मद साहब को छोड़ बैठे, तो मैंने कई रैलियों में देखा, मैं पूरी जर्मनी में मैंने रैलियां दी है, चार चार पांच पांच 16 16 20 20 21 21, हत्या के 40 हजार की भी मैंने बोला मैं। तो मैंने इसको देखा वहां पे, तो ये चाहती थी कि मुझसे कुछ कहे, ना इसने सवाल किया ना मैंने जवाब दिया। फिर जब ये खुद ही आई तो फिर इसने अपने हाल बता दिया कि मैंने जो मेरा साथ का मकान था, वो मकान जो आसमानों पे, वो मैंने बेच दिया। तो वो हुआ ऐसे कि मैं वहां पे 120 मकान थे, वो पहाड़ी के ऊपर जाते थे, बिल्कुल ऐसे थे, उनकी मिसाल दे देता हूँ जैसे काउबॉय, काउबॉय की फिल्में देखी होंगी आप, है जी, वो मकान के बाहर भी बैठते, देखा होगा आपने, आवाज नहीं आ रही आपकी, आवाज नहीं आ रही। जी सर, वो देखा है, वो घर के बाहर वो बैठे होते हैं और वो काउ हैट रखे होते हैं वो। हाँ बिल्कुल वही नक्शा। तो ये आयशा निकली एक उस कौबॉय की उसमें से, तो इसने कहा मैंने ये जो मेरा ये मकान है सामने वाला साथ वाला मैंने बेच दिया, मैं भी मसीह हूँ, तो मुझे पता लग गया कि जुदाई हो गई, 4 दिन का प्यार थे फिर लंबी जुदाई। हाँ जी ये क्या, ये खड़े हुए मोहम्मद साहब कह रहे हैं कि आयशा का ख्याल नहीं जाता,
अरे इतनी मोहब्बत, पूछा किससे मोहब्बत है, कहा आयशा से, फिर के आयशा, फिर आयशा, ठीक है, हसीन थी। तो जब बुरा जमाना आता है, साया भी जुदा हो जाता है, हाँ वो जी, दिल पर चोट लगाता है जो जान से प्यारा होता वाह, है। मैंने सुना और कहा ये मैं तुझे दे दी, बात समझ गए होंगे आप, जी समझे। तो फिर मुझे अपने मकान में लेके गई, कहा मैं एक तोहफा देना चाहती हूँ, तो देना चाहती हूँ और दिखाना भी चाहती हूँ। तो मैंने कहा, मैं बैठा, कहा कि एक बॉक्स लेके आई, जब वो खोला तो उसमें वो तस्वीरें थी जो हेलमुट भेजते हैं। वाह वाह वो तस्वीरें बिल्कुल वही स्टार साइन भेजते हैं। तो कहा ये मुझे अपनी जान से भी, रूह से भी अजीज है। मैंने कहा ये कैसे, कहा ये तस्वीर का डब्बा मुझे खुदा ने दिया। वाह वाह देखा ना कहाँ तक पहुंचे उसकी हेलमुट की। हाँ ये हजूर आपने बताए ऐसी बातें तो इंसानियत को, ये रियलिटीज रूह की दुनिया की तो कोई मजहबी लोग या गुरु कोई सोच भी नहीं सकता। जी, तो ये डब्बा जो है, ये मुझे अपनी रूह से भी अजीज, ये तोहफा मुझे खुदा ने दिया था। तो आसमानों पर वो डब्बा है, वो हेलमेट का था। अच्छा, इसकी मोहब्बत का अंदाजा मैंने 2 दफा देखा 40 सालों में। ये चला मेरे साथ कोई 21 साल हो गए, मुझे जेल हो गई थी। तो मैं जब आया तो ये 33 फूल लेके खड़ा हुआ, तो मुझे क्रॉस हो गया था पूरा, 33 फूल लेकर। तो हम दो ही रह गए, बाकी सारे चले गए छोड़ छाड़ के। बड़ी बर्फबारी हो रही थी और माइनस, आप लगा लें कोई 25-26 माइनस था, ठट रह जाता था। तो इसने मुझे कहा कि ये जवान था, इसने मुझे मैकडोनल्ड में बिठाया और खाखाओ लेके आया मेरे सामने। मुझे कहने का तू बैठ, तू मेरे साथ ना जा। तो ये कोई 200 सीढ़ियों ऊपर जाके पहाड़ की, एक लुकवाल खुली हुई थी, तो वहां से 200 सीढ़ियां और 25-26 माइनस हो, आदमी ठहर जाता है। जी तो वहां से ये 10 एरो देखे आया, मार्क थे, मार्क 10 10 मार्क क्या होते हैं। तो 200 ऊपर 200 नीचे, 400 सीढ़ियां तो वही हो गई। आया तो इसके हाथ में कांप रहे थे ये। तो रात अजीब सी थी, लगता था इतनी गहरी हो गई है। हाइडलबर्ग का ये वाकया बता रहा हूँ आपको। बेटा मैंने इसके लिए वो गरम गरम चीज काकाओ टी को थोड़ा सा आया। तो मैंने कहा हेलमुत, अगर ये मिशन पूरा ना हुआ, और जैसे छोड़ छोड़ के लोग हमें जाते हैं, तो तू खुदा को क्या कहेगा कि मेरी दुनिया क्यों नहीं आई। मैंने इसे सवाल कर दिया। रात का 1 बज चुका था, मैकडोनल्ड भी बंद होने लगे थे। तो इसने सोचे बगैर जवाब दिया, मैं खुदा से कहूंगा तेरी दुनिया तो नहीं आई, लेकिन शैतान मसीह जमा पे भी अपनी दुनिया नहीं आ रही थी। वाह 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 और एक वाक्य अब हुआ है, मुझे हिला के रख दिया, मैं हिचकियों से रो पड़ा। ये सब हंस रहे थे, हंस हंस के मुझे बता रहे थे ये वाक्य हुआ है, बहुत रोना है दुआ की इसके लिए। तो एक
वो बच्चे बता रहे थे कि हफ्ते का दिन था, वो भी दे रहे थे भाई, ये जी भी था। मैं आपको पूछता हूँ, दीवानों से मत पूछो अरमानों पे क्या, अरे बस ये है सर। तो कहते हम भी फ्लाई दे रहे थे, तो ये भी फ्लाई दे रहा था और तस्वीरें भी बेच रहा था यहाँ पे खड़ा हो गया, बैठ के। तो कहते बड़े अजीब वाकया हुआ, हाथ हंस के हमारी पेट में बल पड़ गए। फिर उन्होंने बताया इधर, तो ये भी बड़ा हंसे। तो ये समझो था कि मैं भी बड़ा हंसूंगा, मैं रो पड़ा इस वाक्य को सुनकर, बल्कि मैं हिल गया इस वक्त, मुझ पर कपकपी तारी हो गई। कहता है एक लड़की इससे हंस के बात करने लगी, तो कहने लगा तो ये दीवाने को क्या पता लगता है। तो उसे इंस्पायर करके कहने लगा कि तुझे नहीं पता मैं कौन हूं। उन्होंने कहा तू कौन है, कहा मैं खुदा का वफादार बेटा। बिल्कुल इस पर वो लड़की भी इतना हंसी, ये भी सारे हंसे, और खुदा की कसम मेरे इस वक्त कि हेलमुत मेरी तरफ देख के कहा कि हेलमुत मेरा वफादार बेटा। अब कर ये दुनिया कहाँ कि मैं खुदा का वफादार बेटा हूं, खुदा ने मुझे ये लकब दिया है। अब अकल मानती है, आप भी बैठ जाए, आप भी कहेंगे ये कैसे अकल, वो बाहर के लोग हैं उन्हें वो तो मजाक नहीं उड़ाएंगे। तो जब मेरी हिचकी बन गई रो रो के, फिर जिंदगी का ख्याल आया, ओहो हमें नहीं हंसना चाहिए था और मजाक नहीं उड़ाना चाहिए था। तो फिर मैंने दूसरे दिन हेलमुट को बताया, हेलमुट जब ये सब हंसे थे और ये किसान का सब ही हंसे, लेकिन जब मैं रोते रोते हिचकी बंधी, तो खुदा ने मुझे कहा उस रात तो देखिए वो आसमानी नूरों की जन्नतों में, जब ये कहेगा ना कि मैं खुदा का वफादार बेटा हूं, तो जन्नतें हिल जाएंगी। वाह देखो ना, तो यहाँ पर वो राजा बड़े, तो उसने पूछा इससे तुझे कैसे पता कि तू खुदा का वफादार बेटा है। तो कहा मसीह जमाने मुझे देख बताया गए, वो मुझे ले गया था और मैं सामने बैठा हुआ था, मसीह जमा खुदा के करीब था और मैं पीछे सजदा करके बैठा हुआ था। फिर खुदा ने कहा कि इसको जरा मैंने सुना, क्योंकि ये थोड़ा सा आगे था मसीह, तो कहा मैंने उस वक्त देखा भी सुना भी कि इसकी रूहानी तरबियत कर, ताकि मैं इसे एक आसमानी नूर की जन्नत का शहंशाह। वाह तो वहां खुदा ने कहा था मैंने भी सुना कि मैं उसका वफादार बेटा हूं। वो क्या कहते हैं कि अंधों के सामने बीन बजानी, जी इस हीरे की कीमत सब्जी मंडी क्या जा रहा है। तो फिर जब मेरा बुरा हाल हो गया, उसके बाद भी नहीं ऐसे मैंने देखा था, एक दफा जरा आगे जाके भी हंसना आखिरी जी हंसी होगी, जब खुदा ने ऐसे देखा ना, तो तुम्हारी परवाह नीचे तक जाएगी जैसे नबियों की जाती है। फिर नहीं हंसे ना, फिर मजाक किया उसके साथ। देखो वो बेचारा उस वो कहां से कहां पहुंच गया, वो समझ रहा था कि वो लड़की जो है वो खुश हो गई, अच्छा, लेकिन उसे दमाने की तमीज नहीं है ना। जी दे, तो एक दिन वो बेचारा, तुम्हारे से पहले का वाक्य है, वो नदीन के साथ एक और शख्स था, जी वो आता था, वो ये उसे बड़ा प्यार करते, लेकिन वो कहता था वैसे कर लेते हैं,
समझिए ना, उसके जी बाद ये काला आ गया। तो उससे पहले की बात बता रहा हूं मैं, वो इसने नदीन ने वो आप भी नहीं जानते, कोई भी नहीं जानता था, वो आगे इसको गले लगाया तो कहता मैं नदीन से मोहब्बत कर बैठा। हाय उस दिन मैं बहुत रोया, बहुत रोया मैं, क्योंकि वो बाद में ने कहा वो सारा पेशाब में भरा भरा था, तो उस दिन बहुत तरस आया। तो मैं खामोश हो गया, तो वो बाद में मुझे पता ही था इतने इसके क्या ख्याल आते, इसने तरस खा के ऐसा किया जैसे वो नैनवा या कुछ और करते थे। जी। तो फिर मैंने प्यार से समझाया, मैंने कहा हेलमुट तू वो नहीं कि ये तेरी कदर जाने, आए बेशक बेशक तेरी कदर जो है या तो खुदा जानता है या मसीह, वाह। इन आंखों ने देखा सारा कुछ। मुझे खुदा ने इसको साइमन को दिखाया कि ये आसमानी नूरों का शहंशाह था, तो साइमन नहीं पहुंच सकता था वहां तक, लेकिन इसने बुलाया था। जी तो वहां पे ऐसे हुसन थे, तो ये उनके हुसन जो थे ना मॉडल, वो जो मार्का था वो पूरी जनता में मशहूर था हेलमेट का। जी अच्छा ये कहता है अपना साइमन, मैं दुनियाई ख्याल से गया था, तो फ्रांस का भी एक एम है मार्का जी मॉडल। तो वहां तो शऊर तमीज इसका हाल ही दूसरा था, तीन नूर मिले हुए थे। तो वाह इसने साइमन के कंधे पे हाथ रख के कहा इन जंतों में तू नहीं जीत सकता, तो उस इसने उतार के अपना मार्का दिया, ये ले ले, फिर तुझे यहां से कोई नहीं निकाल सकता, और अब तू जंतों में जीत भी जाएगा। तो कहता वाकई मैं जीत गया, क्योंकि हेलमुट के मार्के की कदर की मैंने वहां बहुत पड़ी थी। तो ये वाकियात मैं सुनाता हूँ, लेकिन मुझे तो मैं तो कहता हूँ मुझ पर इतना वो होता है कि मैं कुछ बता नहीं सकता। बेशक तो ये जब से चाहती हैं सो लेती हैं, जिससे चाहती हैं। अगर मैं सारी चीजें बताऊं तो आप हिल जाएंगे कि मैं क्या कह रहा हूं, लेकिन चलो छोड़ो, रात गई बात गई। जी। हाँ तो ये था, मैंने कहा रिकॉर्डिंग भी आ जाए, जी जी बेशक बहुत वो नाम मैंने शुक्रिया। नहीं लिया ना उसका ना हाँ जी नहीं, वो उसका। काम हुआ भी तो नाम हाँ ले गया था। हाँ जी वो नाम मैं निकाल दूंगा, अच्छा नाम ना आने देंगे जी। हाँ है, बल्कि मैंने जो देखा है जी कि खुदा वहां था जो 19 बींग बैठे होते, न खरबो अरबो न खरबो, उस चोटियों का क्या कहना। तो खुदा ने मुझसे पूछा कि तेरा क्या ख्याल है कि कौन है यहाँ पे। तो फिर जवाब सुनने से पहले ही खुदा ने कहा मुझे पता है तू किसको चाहता है। वाह तो ऐसे करके खुदा ने मेरे सामने गोल्डन नूर, आसमानी नूर भी था उसमें, ऐसे जंजीर फेंकी वो जानों से गुजर रही थी, वाह वो गुजरती चली गई। तो फिर खींचा जब, तो जो आया वहां पर 19 बींग के अलावा वो हेलमुट था। वाह तो वो उस दिन मुझे हिचके लग गई, मैं क्या पता था। तो वो आया तो पहाड़ की चोटी पर 19 बींग भी थे, तो खुदा ने इसको बीच में बिठाया है, वाह और बीच में बिठा के मैं इधर था,
मैं इधर था, बीच में बिठा के मुझे कहा खुदा ने इसकी गर्दन में हाथ डाला, फिर मुझे कहा तू भी डाल। तो जब डाल दिया तो कहने लगा अब हम मुकम्मल हो गए। वाह असल में तो फादर फादर सन हैरी का ये था, जी, मदर रूल का दोस्त भी नहीं था। तो फिर खुदा ने कहा मैं ये जंजीर छोड़ता हूं, जो तेरा सच्चा परस्तार होगा हमारा वो खुद ही आ जाएगा, वाह जंजीर खुद ही खींच दे, वरना खैर से। वो सारे कहते मैं नहीं। अब वो 22 की लिस्ट देखो तो उसमें तीन चार नाम बताए, बाकी किसी का भी नाम नहीं। जी उनके नाम है जो मुझे फेंक कर अपनी जान दे वाह गए। इन्हें क्या खबर है, इनके तो एक संडे में लेक्चर सुनते हैं, दूसरे संडे में इनका दिमाग खराब हो गया। ऐसे बिल्कुल ऐसे फिर अपना इनके शक्को शुबूत अजीब अजीब किस्म के हैं। तो मेरे एक दो मानने वाले थे, क्या बताऊं, वो दोनों मर गए मेरी जिंदगी बचाते बचाते। ये वाकया है 1984 का, जब स्टूडेंट मूवमेंट बनी थी। जी बिल्कुल पाकिस्तान में तो मार भी देते हैं और पता भी नहीं लगता ये मारा कैसे है। ऐसे ही ऐसे तो इन्हें क्या पता कि कौन कौन थे जो मसीह को जिंदा करने के लिए अपनी जान दे गया और लूट गए अपने आप वहां पर। तो ये हालात है कि ये किस्सा तो सुनेंगे गुलिस्तान में बैठ के खुदा की जुबान से कि ये कौन है। फिर ये जी मैंने सारी बातें जो आपसे की ना, जी फिर मैंने ये इनके सामने बयान की, तो वो तो अपना याशुआ तो दाढ़ी मार मार के इतना रोया सिद्ध के ले देंगे। तो साइमन के भी आंसू निकल आए। मैंने कहा आओ मैं तुम्हें दूसरा रुख भी दिखाता हूँ जी, लेकिन हंस हंस के बताते हैं ना सारे। उन्होंने कहा आज मसीह को मसेगा अभी, कल की बात है मुझे बता रही थी, इससे बड़ी नाराज हो गई है मुझसे। तो मैंने उसको कहा, मैंने कहा सांप जल गया तेरे पद अभी भी नहीं गए 30 साल के जी बाद में। तो ये नहीं ये मैंने कहा, मैंने बताया ना सांप जल गया तेरे बल नहीं गए अभी तक। तो अगले दिन मैंने बताया कि सुनने वाली बात है, सुनने जी सुनने के लिए तो भेजे मैं एक सेकंड के लिए हूँ यहाँ पर, एक सेकंड, सिर्फ 10 सेकंड लगेंगे मुझे। अगर आप इजाजत दें तो मैं यहाँ पे रोकना चाहूंगा रिकॉर्डिंग, हाँ ठीक है सिर्फ रुकिए 10 सेकंड के लिए। जी। जी जी जरूर, मैं आ गया जी, मैं शुक्रिया, मैं रिकॉर्डिंग शुरू करता हूँ जी दोबारा।
इसने बताया, मैंने इसको इसे मुंह पे बता भी दिया कि बहरहाल खामोश हो गई, बात आई गई होगी। उस रात मैंने देखा कि जहां पे खुदा वास्ते थे, मैं वहां पहुंचा तो खुदा की जात नहीं थी, लेकिन खुदा के नूर का झंडा नीचे हो। मुराद ये कि कोई गम की हालत है। तो मैंने पूछा कि ये खुदा को कोई गम है, ये झंडा नीचे क्या वजह है? तो मुझे बताया गया आसमानी नूर के फिर नूरों और गोल्डन नूर ने कि कल कोई बड़ा धमकाया और उसे हुआ हेलम से, तो खुदा का दिल इतना टूटा कि ये झंडा कर दिया। ओए तो मैंने अगले दिन आके इसे बताया। फिर वो क्या कहते हैं, मगरमच्छ की तरह खामोश होके बैठी है। मैंने कहा था सोचा कर, और अब मैं एक बात करूंगा रिगार्डिंग के बात है, अगर बंद कर दें आप उसके बाद जी, खत्म। मैं बात कर लेता हूँ। बहुत शुक्रिया। जी, रिकॉर्डिंग शुरू होगी। तो ऐसा होता है, मैं उसके सही हालात बताता हूँ आपको, कि जब वो नूर जो होते हैं उसमें से उसका रूप नजर नहीं आ रहा, तो वो नूर जब कोहो मकान के फटते हैं तो अनगिनत जो भी जंतु जहान है वो हिल जाते हैं। उन्हें ऐसा लगता है कि आज हमारी जन्नत जो है वो रेजा रेजा हो जाएगी। आप देखें ना कि जमीन पे आप मारे 10 बम भी, एटम बम काफी है, जी कुछ आप मारे करोड़ों, यहाँ पे जमीन का तो पाउडर भी नहीं मिलेगा। जी तो जब वो फटता है तो जनते ऐसे करके हिल जाती है। वाह, तो कौन है जो खुदा के अजन पे खड़ा हो जाए? तो मैं उस रूप में जब आता है, बड़ी अजीब बात देखी मैंने कि फरिश्ते और जहानों की मखलूकात पानियों में चले जाते हैं आसमानी नूर की, जमीनों पे खश आ जाते हैं। और बड़ी अजीब बात जो देखी वो ये कि उस धमाकों के बाद कहो जहां के जनते भी हिट रही थी और वो एकदम सामने भी आ गया और मेरी लाते भी जवाब दे रही थी, लेकिन मैं गिरा नहीं। वाह, मुंह से एक ही बात निकली, तू तो जहानों का खाली, तू तो जहानों का खाली, तू तो जहानों का खालिक है। तो वो सामने आ गया। अब होता ये है, जब वो नूर को मगा के आप देखेंगे तो आप कहेंगे कि जहानों की खैर नहीं, उसमें तो आपका ही काम हो जाएगा बीच में। जब वो नूर फटते हैं, जी ऐसा भी होता है कि वो जब नूर फटे तो जहानों पे ऐसी बिजली गिरती है कि खाक कर डालेगी, वाह, लेकिन फिर वो ठंडा करके नूर में से बाहर निकलता है। लेकिन अब मैं असल मतलब बात बताने लगा हूं, ऐसा भी होता है कि वो आंखों से देख रहा होता है आसमानी नूर, तो उसकी आंखों से भी जो धमाका होता है तो कौम उगा के नूर है वो भी पीछे हट जाते। वाह, ये बात कौन बताएगा? वो जो आसमानी, कभी ऐसे मैं इसकी मिसाल मैं यूं दूंगा कि जब वो बोगी होती है ना कितनी लंबी, हाँ जब इंजन आगे लगता है तो क्या होता है बोगी होता? जी, झटका लगता है जी एकदम। हाँ जी, क्या अतर, क्या मोहम्मद, क्या ये तो मैंने इनको तो देखा हुआ सारा। तो वो ऐसा जोर से आता है इंजन कि सारी बोगियां हिल जाती, कि नहीं हिलती। जी जी जी
बल्कि हिलती नहीं, बल्कि पीछे चली जाती है, जी, अपने जगह अपने मुकाम से हिल जाते हैं। हिल जाती है। हाँ जी, तो मैंने ये उसके आमने सामने होके देखी। वाह, वो तो मैं, उसने कहा कि तू मेरा दिल है, तो बात बन गई, वरना मैं कौन था। तो वो देख रहा था आंखों से, तो मैं समझा कि वो नूर में ही जाएगा, तो जब एकदम तस्वीर, क्या तस्वीर, तो उसका रूप तो पता ही नहीं लगा क्या हो गया। वाह, वो मेरे सामने मामले हुए ना, तो मैं तो आंखों से जो नूर निकला वो इतनी जोर के तार कि वो जो कोहमा का जुए वो भी पीछे को हिल गया, वाह, और वो जो जान थे वो भी हिल गए। और मैं सजदे में गया, ठीक है, लेकिन मैं तब भी खड़ा ही था, सजदा किया मोहब्बत ने, फिर मैं खड़ा रहा। अभी मैं तो फिर उसने मुड़ गए, पहले जहानों को देखा, तो फिर वो जहानों की बोगियां जो है वो हिलती हिलती सही हुई, फिर जी उसने मुड़ के मेरे अपने कोहमा के नूरों को देखा, तो वो बोगियां भी हिल गए, कहीं से कहीं चली गई थी। ओके, तो फिर मैंने देखा कि इसकी आंखों से जो नूर निकले, यहां से बालों से जो गोल्डन नूर थे इसके, जो अपने वो उन्होंने फिर मकनातीस बन के को मकान के नूर को अपनी तरफ लाया। तो कोई ये ना समझे ये खुदा की वजह से सब सहारे हैं जी। बेशक। मैं हमेशा कहता हूं, मैं खुदा ने कहा, मैं क्या कहूंगा, कि कुल्लो मकान के जहानों में तू पहला शख्स है जिसने मेरी कदर कीमत को जाना। कितनी बड़ी बात बहुत बड़ी बात है। है जी। तो ये जानों की भी बोगियां हिल जाती है, और वो इंजन पूरी रफ्तार में नहीं लगता, जी अगर पूरी रफ्तार में लगा कोई 300 की, तो बोगियां तो जाएंगी जी खाने, खुद ही खाने वाले पहुंच जाएंगी। जी तो फिर मैंने मुड़ के देखा ना, बड़ा ऐसा आलम था कि कोई भी हो सब हिल जाए, मौत भी हिल जाए। वो फिर वो जो नूर थे कोह मका के, वो ऐसे नूर हैं कि वो गेंद की तरह कुल्ले जहानों को संभाल ले छोड़े, वो भी पीछे को चले गए थे। फिर इसने आंखों के नूर से फिर उन्हें बुलाया अपनी तरफ, फिर इधर देखा तो फिर ये जंतु का वो जल्द खत्म हुआ। तो फिर वो जा रहा था नूर में, तो नूर में दाखिल होने से पहले ये तो अनगिनत दफा हुआ, फिर उसने मुड़ के मुझे देखा। बहुत क्या ये वाकया, जब वो सुनेंगे ना जो आएंगे बाद में रुस्तम, जी वो हिल जाएंगे। जी देखा नहीं उसने क्या कहा, ये जहां भी पहुंचेंगी मखलूकात समझेंगी कि वो क्या था खुदा का दिल, वहां फिर एक कदम मेरा एक कदम तेरा, जी भाई फिर इन्हें पता लगेगी कि ये वो तो गुजर गया यहां से। जी तो मोसिस तो बता रहा था अब्बा जान, वो जो मोनामेंट है आपकी, वो क्या है ना, उसकी इब्तदा पता लगती है ना इंतहा पता लगती वाह, है। अगर इब्तदाओं में जाओ तो इतने अंधेरे आदमी डर जाते, जैसे अगर बुलंदियों पे जाओ तो इतने गहरे नूर हैं कि पहुंच नहीं। तो मैंने एक वीडियो में उसका हाल भी बताया ना कि वो कहाँ से कहाँ शुरू होती है। जी सेमिनार वो अभी नहीं, में भी बताया और इंग्लिश में भी बताया, उर्दू में भी हमारे पास मौजूद है जी। अच्छा, तो एक दफा तो हजूर आपने अभी अभी ना वो सब कुछ दिखाई दिया, आपके अल्फाज में वो ताकत है कि आंखों से देखी हुई चीज जब बयान होती है तो उसका एक असर होता है। सारा वाह एक लम्हे के लिए लगा कि मैं वहीं देख रहा था आपकी निगाहों से। शुक्रिया वाह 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 वाह। हजूर, तो किसी को शक ना हो कि ये जहान कहीं सोचे हमारी वजह से है। जी
और ना को मकान को ये शक हो गया हमारी वजह से, नहीं वो इसकी वजह से है बेशक जी, वो ये है। अगर अभी तो मैंने वो बहुत सी और बयान किए हैं, कोई 150 कहानियां, वो बल्कि 2-2 घंटे की कहानी, 50-60 वो तो बीच में ही रहेगी सारी, बिल्कुल वो अदर कहते, वो क्या कहते कहते, मैं क्या करूं। कभी आती थी पहलवान की तरह, मैं तेरे साथ साथ तजमा करती जाऊंगी है जी, तू देख। क्योंकि बैठती थी ऑफिस में 12-12 14-14 घंटे, तो बाकी ये काम करने वाली है 15-15 घंटे भी काम करने वाली, बल्कि अब तो उसने अपना बिस्तर भी वहीं लगा दिया है, वाह वहीं सो जाती है बेचारी, रात के 2-2 बजे निकलती है, शाम 12-12 बजे तक काम करती रहती है, वहीं थकावट आ जा। फिर वक्फा पड़ता हो गया, पड़ता गया पड़ता गया, सोच ही पड़ गई कि महीना, 2 महीने, 4 महीने, साल, 2 साल, 5 साल, अब कहती है 7 साल पीछे रह गई। निश्चय उसमें तो अभी किताबें भी हैं जो है लाइफ ऑफ मसाया विद गॉड, उसमें तो वो किताब भी है 400-500 रुपए की, कि एंजल वर्ल्ड। तो अगर मैं आपके सामने ना बैठता तो मैंने 2-3 मुशाहदे, 4-5 मुशाहदे और बयान कर दिए थे, ये आपका मुझे बात कर उसके लिए 17-17 घंटे, वो जैसे आपने कहा ना मंजर बनाना पड़ता है, जी जैसे आपने कहा दिखा दिया है मुझे। हाँ बेशक तो ये रूप तो एक बहाना है बिल्कुल कि वो क्या है, वो नगमा ने क्या कमाल कर दिया कि तस्वीर तो बना के सानू जीवन का बहाना लगे, कि सारा जमाना भी नहीं मिलता ना मिले। वो क्या है जी, तस्वीर बना के तेरी, जीवन का बहाना लगे जी। ये तू नहीं मिलता थे ना मिल सकता, तुझे तलाश करते ऐसे सारा जमाना लगे है। बेशक ऐसे देखो ना, तस्वीर बना के तेरी, असि जीवन का बहाना लगे, ये तू नहीं मिलता सजना ना मिल, ते असी सारा तुझे तलाश करते हुए सारा जमाना लगे, तो हमने भी उसे तलाश करते हुए सारे जहानों से गुजर गए। तो ये और है मतलब की तालीम जो है वो और है, बेशक इनमें फर्क करना पड़ेगा जी सर, हमें। मैं आपसे जरूर इजाजत दें तो मैं एक छोटा सा कन्फेशन कर ही लूंगी आपके सामने। मैं जी भी एक दफा जरूर सोच बैठा था कि मुझे अब लिखना आ गया है, तो लाल किताब लिख बैठा हूँ, तो अब तो मेरी स्पीड भी अच्छी है। हाँ मैं तो हुजूर की किताबें लिख के ना, तो बल्कि इतना फास्ट हो जाएगा कि हुजूर का भी खत्म हुआ नहीं सेमिनार, तो अगली किताब एडवांस में रेडी हो जाया करेगी। बाबा तो मैंने जो सोच लिया था, लेकिन जब ये काम मैंने शुरू किया, मुझे लगा कि मैं हुजूर से हमेशा ही 10 साल पीछे ही रहूं। अब भी मुझे पता है हुजूर, ये काम हमने शुरू किया है आपके साथ, खुदा आपको 100 साल और जुग जुग जियो महाराज, जैसे आप कहते हैं। लेकिन मैं अपनी जिंदगी में, आपकी जिंदगी खुदा सलामत रखे आपको, आप तक हमारी पूरी टीम कभी नहीं पहुंच सकेगी। बिल्कुल, क्योंकि इनकी गहराइयों को तो मैं जानता हूँ, ये इतने गहरे हैं कू मकां के जहां, मैं इनको जानता हूँ, मैंने सब जहानों की मखलूकात को डरते देखा जी कि वो कहीं अपने जानों से निकल कर कहीं बर्बाद ना हो जाए। फिर उन्हें ख्याल आया कि खुदा के दिल की कदर कीमत क्या है, तो देखा ना वो जहां भी पहुंचेंगे तो पता लगेगा कि वो तो यहां तक कभी का गुजर गया। बेहतर चलो ठीक है, अगली जी किताब का सर, रखेंगे।